Hi, good evening. All this while in the entire journey of AFPA, I have only been speaking one-on-one with one candidate. But today I am feeling so thrilled to be speaking to three recommended candidates together. That two for the same entry and you were all part of the same AFPA batch. And more importantly, you were also part of the same room you have lived in AFPA together. What a proud moment for AFPA this is. Shobhit, Danish and Udit, you've really made all of us very proud. And I would take this opportunity to take you through this whole, your journey of getting recommended and you all applied for the CDS IMA, right? Yes, sir. So we'll start with Shobhit. Shobhit, because I remember Shobhit, I used to tease him here in AFPA, Sharmaji. So Shobhit, how you are from Indore and how has been your experience through this whole journey? Sir, if we talk about experience, I can divide my experience in like two phases. One phase is while I was preparing for my written examination and the second phase is for the preparation of SSB. So sir, for written examination, sir, I belong to I would not say, but I am coming from a very humble kind of background, sir. My graph, if you see now, sir, so it is very steep, sir, because in 2018, I was having almost nil knowledge. I was having no knowledge about anything. I was even nonplussed. I applied for the job of conductor in AICTSL, sir. That was the condition in 2018. And after that, sir, things went in such a way that years pass on, I started working and I bought a smartphone, sir, this gadget. This has changed my life, sir. I just came on YouTube and, sir, this idea of joining army was external to me. This was not internal. I did not get any kind of motivation from, the case used to be KVC uniform, we get motivation. Someone else told me that there is a thing like NDA. If you join, you will get into IMA and your career will be sorted. So in that way, I started preparing for my examination. I prepared for a couple of years, sir, couldn't make it in NDA. But in CDS, sir, I just make myself assured that I should prepare myself bloody well so that I can crack the examination, sir. So cracked the written examination. The biggest hurdle was SSB, sir. I personally did not know anyone who has cracked SSB other than these two guys, means before coming to AFPA. SSB was that huge to me, sir. Then, sir, one of my friends gave me the idea of joining AFPA. I joined AFPA, sir, and things went extremely smooth in AFPA, sir. There is one thing which I want to say to everyone who is hearing this, that the input-output ratio should always be more, because the input, the amount of time, the amount of energy you are giving into something, the output should be equivalent to that. Because, sir, band gadi bhi din mein do bar sahi time batati hai. Aur uska matlab ye nahi ki apan 24 ghante tak usi gadi ko dekhte rahe. Iske karan, sir, maine ye cheez bilkul AFPA mein jaake realize kari ki un 14 dinon mein इतना रिगरस जो प्रोसेस है, शुरू में मतलब पूरे सातों दिन 12-12 घंटे की जो क्लासेस होती है, आउटपुट रेशो बहुत ज्यादा है सर उनका. उनको गैदर करना, उनको संभाल के उनके नोट्स बनाना, और कई बार क्या होता है सर, चीजें इतनी जल्दी जारी होती है कि वहां पे ना आदमी बंदा टूट सा जाता है कि यार ये मैं मतलब 5-6 दिन हो गए और सलंग क्लासेस चल रही हो, कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है. बट सर, दैट इज द प्रोसेस. वो चीज आपको सिखा देती है कि आपको अपनी लाइफ किस तरीके से जीना है, आपको किस टाइम पे उठना है. पूरा शेड्यूल इतनी अच्छी तरीके से डिजाइन है, तो वो मेरे को एक बेस्ट चीज लगी सर. उसके बाद सर, कमराडरी तो हेल्प करती है. एक रूम में जब चार जने रहते हैं तो फिर आपको पता रहता है कि नहीं यार, आपको थोड़ा दूसरे के हिसाब से भी एडजस्ट होना है. द थिंग विच यू हैव टॉट मी सर, कि हाँ, अपने को थोड़ा देख के चलना होता है कि ये बंदा जो है ये कैसा है, ये बंदा कैसा है. सेंसिटिविटी आती है सर एक थोड़ी सी, तो वो चीज ने सर हेल्प करी. मेरा मुझे, मुझे याद है जब आप आए थे आपका में, तो शुरू के कुछ दिनों में थोड़ी दिक्कत हुई थी किसी और के साथ, मैं नाम नहीं लेता, अभी मेरे को याद भी नहीं है उसका नाम. But I also remember that we had a talk, we were standing, you had a problem, you messaged me and then we met in the GTO ground and we had a short talk. Oh, dekho kaisa hai bete, ki paancho ungli na barabar nahi hota. Aur hum ye barabar nahi hai karke isko kaat peet ke barabar karte bhi nahi hai. We live with these five fingers being different. Yes, so, sir. ये तो जिंदगी का दस्तूर है. ये तो जहां भी जाओगे आपको, यू विल नॉट ऑलवेज फाइंड पीपल रेजोनेटिंग विद यू और पीपल ऑफ सेम वैल्यू, द सेम थॉट्स, दैट डिफरेंस विल ऑलवेज बी देयर. तो अब हमने अपना काम करना है, 14 दिन का टाइम है हमारे पास, उसी के अंदर हमने सब कुछ सीखना है यहाँ पे. तो वो सब इग्नोर करो या
बी सेंसिटिव बी यू नो अडैप्ट एंड ठीक है कुछ चीजें इग्नोर भी करनी पड़ती है दैट्स वेरी गुड आई एम वेरी हैप्पी टू हियर दिस सो लेट अस नाउ लिसन फ्रॉम दानिश हाउ वाज आई मीन यू ऑल थ्री न्यू ईच अदर फ्रॉम बिफोर कमिंग टू आफको Yes, sir. We were totally strangers. For like, we were not knowing each other. Achha, you were not knowing each other before you came to AFPA. Fine. So Danish, how is your journey like? I mean, कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ? Sir, it started in 2018 when I applied for NDA. Because at that year I passed from 12th class also. So I appeared for NDA. I couldn't clear any of the NDA written exam, but I appeared for tech entries, Navy Tech and TES also. So in those four attempts, I got screened out and conference out two times. And after that, I started preparing for 3DS. And parallelly, I was in the NCC also. So NCC also played an important role in grooming my personality. But later on, sir, my attempts started increasing. And it went in 14th and 16th, I got recommended for Air Force and finally for 3DS, IIM entry. So 14th and 15th attempt, 13 bar unsuccessful. 14th and 16th, sir. 15th, I got also screened out. So 14th attempt, sir. आपका जो पहला recommendation था, वो आपका से पहले ही हो चुका था? नहीं सर. No sir. आपका में I came in 12th after 12th attempt I came to आपका. अच्छा 12th के बाद आप आपका में आए थे, तो 13th नहीं हुआ. Yes sir. 14th हुआ, फिर 15th नहीं हुआ और 16th हुआ. Yes sir. मतलब so you are sitting with two recommendations now. इवन उदय और सर. अच्छा वो भी ऐसी ही है, इसकी भी स्टोरी ऐसी है, चलो उससे सुनेंगे अब. तो मेरे को ये चीज बताओ, जब आप आफ्पा आए थे तो मतलब क्या कहाँ से सुन के या क्या सुन के आए थे आप इधर? सर आफ्पा मेरे एक सीनियर आए थे, एक तो मेरा फ्रेंड आया था सर, काफी क्लोज फ्रेंड है मेरा, और एक मेरे सीनियर थे. तो हम लोग साथ में प्रिपेयर कर रहे थे, हमारा ग्रुप एक बना हुआ था. मतलब आफ्पा आने से पहले भी मेरा एक सर्कल था जो डिफेंस एस्पिरेंट का ही, तो वो लोग भी प्रिपेयर कर रहे थे. तो उन्होंने मेरे को बताया एंड ही गॉट रिकमेंडेड, करंटली इज इन सेकंड टर्म ऑफ एयरफोर्स एकेडमी. ओके. तो वैभव नेहरा, ही इज आल्सो ऑन योर इंस्टाग्राम पेज. तो उन्होंने बताया था कि आप जानता हूं, गोरा गोरा सा बंदा है, टॉल सा है वैभव नेहरा, आई रिमेम्बर हिम. हां सर. हां अच्छा ओके फाइन. ही सजेस्टेड मी अबाउट आपका. ओके. एंड सो मेरे साथ केस ऐसा था कि मनीष गोस्वामी सर, यू माइट बी अवेयर ऑफ हिम. हां ये नाम सुना हुआ है. और मैं एक एकेडमी में पढ़ते थे रिटर्न एग्जाम के लिए, तो तब हम दोनों को इतना नॉलेज नहीं था. हां सर, पर मुझे इतना ध्यान था कि इन्होंने कहीं आफ्पा की है, तो मैंने जब ऐसा सर्च करा आफ्पा की वेबसाइट पे, तो उनका फोटो लगा हुआ था कि ही हैज गॉट रिकमेंडेड. तो आई जस्ट फोन्ड हिम कि यार बताओ मतलब कैसे क्या करना है. ही टोल्ड मी कि भाई ये चीजें प्रिपेयर कर ले पहले से एंड रजिस्टर कर दे. और उस टाइम सर आपने बड़ी हेल्प करी थ्रू द प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन. आई रिमेम्बर सर आई यूज टू फोन यू. अच्छा वो तो मेरे को याद नहीं, मतलब सीट्स नहीं थे, सीट्स अवेलेबल नहीं थे. यस सर, सीट्स अवेलेबल नहीं थे. एंड यू सेड कि ओके यू कैन कम इन दिस बैच. एंड ऑल्सो सर मैं उस समय थोड़ा पैसे का शॉर्ट था, तो आपने बोला था कि बाद में दे देना, मतलब ऐसा चलेगा. तो फिर मैंने कुछ 7-8 दिन बाद दिए थे. दैट वाज द थिंग. दैट्स नॉट अ ग्रेट थिंग. चलो ठीक है, बहुत बढ़िया. यू बोथ केम टू आफ्पा एंड you met for the first time, you were all staying in the same room, and then the journey started. You said that you know the rigorous process that AFPA follows. Itna kya rigorous tha yaar, matlab 6:30 baje subah classes shuru hoti hain aur sham ko ha kabhi kabhi 7:30 ho jata hai, but 10 11 hours 12 hours to ye to normal hai na, fauj mein jana hai na aapne. Yes sir, but that thing is taught there in AFPA only sir, kyunki 12 13 ghante ki classes aadmi expect karke nahi jata sir. Sir so I have not been a morning person sir, I used to get up late because I used to sleep late. So when I came to AFPA sir, to this 4G lifestyle jo hota hai na sir, ki ek fixed time pe aapka nashta hona hai aur wo subah jaldi use ho jana hai, aapki classes lag jati hai subah 6:30 baje sir, log dhang se uth bhi nahi pate. Even kuch dino to mere sath hi aisa hua tha ki main sirf direct utha, brush wagera karke seedhe class. तो दिस थिंग सर, ये जो लाइफस्टाइल होता है ना, ये आपको आफ्पा में मतलब बहुत अच्छे से इसकी आदत डल जाती है. वहां से आने के बाद आई रिलीजियसली फॉलोड दिस लाइफस्टाइल ओनली, कि मैं सुबह 6:30 बजे ऑटोमेटिकली नींद खुल रही है, सो रहे हैं तो बिल्कुल एकदम फिक्स टाइम पे नींद आ जानी है, कोई भी फोन का यूज नहीं करना पड़ रहा, सारी चीजें बिल्कुल अच्छे से होती है. दैट वॉज द थिंग आई वॉज टेलिंग यू सर. ग्रेट. सो टेल मी, यू नो लेट्स गो टू द एसएसबी पार्ट एंड डिस्कस मोर अबाउट एसएसबी. कि हमें ये तो सारी दुनिया को पता है स्क्रीनिंग होता है, उसके बाद साइक होता है, इंटरव्यू होता है, जीटीओ होता है, तो विल नॉट गो इनटू द प्रोसेस एक्सेट्रा.
सबसे पहला जो स्क्रीनिंग है आपका, आपको लग रहा था कि मैं कर लूंगा स्क्रीनिंग? सर यस सर, माय स्क्रीनिंग वाज देयर इन मींस माय फर्स्ट एसएसबी वाज देयर फ्रॉम 30th ऑफ जनवरी. तो आई मैसेज्ड यू सर बिफोर गोइंग इनटू दैट कि मैं अपीयर करूं कि नहीं, क्योंकि मैं अभी रिवाइज नहीं कर पाया हूं, मेरी मार्कशीट का इशू हो गया था सर, मेरी मार्कशीट नहीं मिल पा रही थी, तो मेरे 10-20 दिन वही खराब हो गए थे, तो मैंने कुछ चीजें पढ़ नहीं पाया हूं मैं अच्छे से, तो मुझे जाना चाहिए कि नहीं? तो यू सेड कि यू गो, इट इज अ टेस्ट ऑफ पर्सनालिटी, यू गो अपीयर. तो आई वेंट देयर सर. द पिक्चर वॉज अ बिट हेजी टू मी, बट आई वॉज अवेयर अबाउट द रूल्स विच वॉज टॉट टू मी सर. क्या होता है सर, एक बहुत सिंपल सी लाइन अशोक सर ने मुझे बोली थी कि लोग क्या पॉजिटिव स्टोरी नेगेटिव स्टोरी ये सब चीजें करके आपको उलझा देते हैं. एक सिंपल सी लाइन थी कि प्रॉब्लम्स आर पार्ट ऑफ नेगेटिव स्टोरी एंड टास्क आर पार्ट ऑफ पॉजिटिव स्टोरी. बस ये मेरे दिमाग में सर छपी हुई थी. और मुझे सर ऐसा था कि यार जो अपन है वही अपने को दिखाना है, जो अपनी लाइफ की एक्टिविटीज है जो अपन वहां देखते हैं, जो आपका में अपने को बताया है कि ये अपनी लाइफ की एक्टिविटीज होती है, आपका जितना ज्यादा एक्सपीरियंस होगा उतना ज्यादा अच्छे से आप बता पाओगे. तो द पिक्चर विच केम इन द स्क्रीनिंग वॉज एब्स्ट्रैक्ट पिक्चर, वहां पे रेंज ऑफ आइडियाज बहुत ज्यादा हो गई थी मेरे पास. तो मैंने सर एक बहुत डिसेंट सा आइडिया जो मुझे आ रहा था उस पिक्चर को देख के वो मैंने बना दिया. जीडी के लिए मुझे ऐसा मतलब बिल्कुल अच्छे से आपने मेरे को लास्ट अपनी जो पीपीडीटी हुई थी आपका में फिफ्थ पीपीडीटी उसमें आपने मुझे बोला था कि मेरी जीडी इंप्रूव हो गई है एंड आई एम नेचुरली गुड इन इट. तो मुझे वो कमेंट याद था सर. तो उसके लिए मेरे को अपने अंदर बहुत कॉन्फिडेंस था कि हाँ मैं नेचुरली इस चीज में अच्छा हूँ और मैं अच्छे से करूंगा. बढ़िया चिनअप करके सर अच्छा सा नरेशन मैंने दिया उसमें, और नरेशन वॉज सो गुड सर, क्योंकि फ्रेशर्स का ग्रुप था तो बाकी सबने बोला कि आई थिंक आई शुड डिलीवर द ग्रुप स्टोरी. तो मैंने सर फिर ग्रुप नरेशन भी दिया. और ऐसा होता है सर कि किसी के दिमाग में रहता है कि अरे ग्रुप नरेशन में फिर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है आपके पास, कहीं गलत कर दो तो आप रिजेक्ट भी हो सकते हो. मेरे दिमाग में ऐसा कोई डर नहीं था, आई वॉज अवेयर कि जो भी होना था जो भी बनना था वो सब बन चुका है अभी मेरे नरेशन में, उन्होंने देख लिया. मेरे को सिर्फ ग्रुप में जो जो मैंने सुना डिबेट में वो सब मुझे करना है. जीडी में पार्ट लेते टाइम भी सर छोटी छोटी चीजों का मेरे को ध्यान था, हर सारी चीजों का. जैसे मतलब कभी अपन दूसरों को बोलते हैं कि डोंट शाउट, ऐसा नहीं बोलना, लेट अस नॉट शाउट बिकॉज वी आर इन अ ग्रुप सर, वी नीड टू टेक गेदर द होल ग्रुप विद अस. और सारी चीजों में स्टोरी को जल्दी जल्दी से कॉन्ट्रीब्यूट करके उसको आगे बढ़ाते रहना. ये चीज मुझे पहले एसएसबी के टाइम याद थी मेरे. अच्छे से जीडी को खत्म करा सर, ग्रुप नरेशन को अच्छे से डिलीवर करा, एंड थैंकफुली सर पहले वाले में भी स्क्रीनिंग में इन हो गया सर. सर सो दानिश, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस इन द स्क्रीनिंग? सर स्क्रीनिंग में मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा है वैसे तो कि मेरा 50-50 रहता था सर, मतलब आउट ऑफ 16 अटेम्प्ट 8 टाइम्स आई गॉट स्क्रीन आउट एंड 8 टाइम्स लाइक कॉन्फिडेंस आई फेस. तो बट ये था कि सर स्टार्टिंग के 4-5 अटेम्प्ट के बाद आई वॉज प्रिटी कॉन्फिडेंट अबाउट OIR एंड नरेशन. आई थिंक वेर आई वॉज लैगिंग वॉज ग्रुप डिस्कशन पार्ट. तो वेन आई केम टू आपका मैंने और ढंग से एनालाइज करा उस टाइम, क्योंकि वहाँ पे वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स थे, फ्रेशर्स भी थे हमारे ग्रुप में, रिपीटर्स भी थे, थोड़े जैग एंट्री के भी थे और ये सर्विस एंट्री के भी एक दो कैंडिडेट थे हमारे ग्रुप में. और जब 4-5 पीपीडीटी हुए तो सर उसके दौरान मेरे को ये पता लग गया कि ग्रुप डिस्कशन इज द की, वेर आई हैव टू बी 100% इन टू द डिस्कशन एंड कंट्रीब्यूटिंग टू द ग्रुप, अदरवाइज देयर इज नो चांस. क्योंकि मैं यही फिगर आउट करते रह रहा था कि नरेशन अच्छा जा रहा है, स्टोरी अच्छी है, OIR अच्छा है, स्टिल गेटिंग स्क्रीन आउट हुआ है. तो रीजन मेरे को उस टाइम पता लगा कि ग्रुप डिस्कशन इज द की टू गेट स्क्रीन इन, स्पेशली फॉर द रिपीटर्स. So when I worked upon it, sir, so eventually I keep getting screened in. But usme bhi, sir, when I went for NCC entry in my 15th attempt, there I got screened out. Again screened out. Yes, sir. So, आपको लगता है ये जो screening process है ये थोड़ा तुक्के वाली बात है, इसमें लग गया नहीं लगा नहीं लगा? Sir, I will not say कि तुक्के वाली बात है, but मैं ये कहूँगा कि sir group में अगर बहुत ज़्यादा competent बच्चे आ गए, मुझे ऐसा लगता है सर एक ग्रुप में से शायद उनके फिक्स रहता है कि 5-6 मैक्सिमम सेलेक्ट होते हैं, शायद वही हाईलाइट भी हो रहे होते हैं ग्रुप डिस्कशन में. तो अगर ग्रुप में ज्यादा कॉम्पिटेंट बंदे आ गए या रिपीटर ज्यादा ऐसे वाले हैं या प्रीवियसली रिकमेंडेड ग्रुप में है, तो वो सारे तो स्क्रीनिंग होने नहीं है, 15 के 15 तो कभी नहीं होंगे स्क्रीनिंग. तो मुझे ऐसा लगता है सर कि हमें उन कॉम्पिटेंट बच्चों में से भी आगे निकल के डिलीवर करना पड़ेगा उस टाइम, तभी हम स्क्रीनिंग होंगे. बेसिकली यू नो अगर हम ऑब्जेक्टिव समझ के, क्या है ऑब्जेक्टिव डिस्कशन का ऑब्जेक्टिव, सिंपल है, आपने कॉमन स्टोरी बनानी है तो फटाफट यू नो थीम आइडेंटिफाई कर लिया, एक सहमति बना ली ग्रुप में और उस थीम को डेवलप करने में दो तीन चार पॉइंट आपने अपनी दे दी. मतलब यू आर सी बेसिकली यू आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स द फॉर्मेशन ऑफ द कॉमन स्टोरी एंड यू आर गोइंग फॉरवर्ड, यू आर टेकिंग द ग्रुप फॉरवर्ड और यू आर बींग
you are carrying the group forward towards the objective. इतना ही देखना है, हमने क्या देखना है इसमें. सर देयर इज वन मोर. हाँ सॉरी, कुछ बोल रहे थे आप. सॉरी टू इंटरप्ट यू सर. सर एक चीज थी जो बोलना थी, जो सेकंड एसएसबी था जिसमें मैं अभी रिकमेंड हुआ हूं, उसमें सर मेरी जो राइटिंग है, स्टोरी राइटिंग, सर मेरी स्टोरी आधी ही हो पाई थी, मेरी स्टोरी पूरी नहीं हो पाई थी. और आई वाज इन हार्डकोर रिपीटर्स बैच, माय चेस नंबर वाज 72-78 वर रिपोर्टिंग. तो सर मेरी स्टोरी क्योंकि आधी हो पाई, तो आई वाज लाइक वेरी अंडर कॉन्फिडेंट कि यार मेरी स्टोरी ही आधी हो पाई है, क्योंकि सर आई वाज थिंकिंग अबाउट द आइडिया दैट व्हाट शुड बी द बेस्ट आइडिया फॉर दिस स्टोरी. तो वो आधी हो गई और मुझे सर बहुत कॉन्फिडेंस मेरा नीचे चले जाता है सर, क्योंकि आपकी स्टोरी में चार लाइन ही लिखी है आपने, व्हाट द असेसर इज गोइंग टू सी. मैं बाहर गया सर, वन ऑफ माय फ्रेंड जिसने मुझे आप पर जाने का रिकमेंड किया था, तो उसने मुझे बोला कि कोई बात नहीं, मेजॉरिटी ऑफ द पोर्शन इज स्टिल रिमेनिंग, जीडी में अच्छा कर सकते हैं, नरेशन में अच्छा कर सकते हैं. सिमिलर थिंग फॉलो आउट सर, सारी चीजें अच्छे से हुई एंड आई गॉट देयर स्क्रीन इन सर. नहीं बट यू सी, आपने पेपर में लिखते समय आपने पूरा नहीं किया स्टोरी, यही है ना. यस सर. तो ठीक है, बट आपको ये भी तो बताया जाता है ना कि इन केस यू हैव नॉट बीन एबल टू कंप्लीट द स्टोरी, यू कैन ऐड अ लाइन और टू टू कंप्लीट योर स्टोरी ड्यूरिंग नरेशन. तो ये तो यहाँ भी बताया जाता है और वहां भी बताया जाता है एक्चुअली. एग्जैक्टली सर, इसके लिए मुझे वो चीज जो है ना वो मतलब मैंने यहाँ पे बोली, क्योंकि क्या स्क्रीनिंग में सर आपका जो जीडी और नरेशन अगर ठीक है आपका, तो मोस्टली आप मतलब अच्छे चांसेस रहते हैं कि यू विल बी इन. करेक्ट, क्योंकि देखो तीन असेसर आपको असेस कर रहे हैं. जनरली साइकोलॉजिस्ट आपके स्टोरी को देखकर असेस करेंगे आपको, राइट, क्योंकि वो उनका अपना टेक्निक है. सपोज स्टोरी थोड़ी 19-20 हो गई, सही नहीं बैठ पाई, कोई बात नहीं, तो एक एक असेसर पे मैटर करेगा ना. बाकी के दो असेसर नरेशन बहुत अच्छा कर लिया, आपने डिस्कशन बहुत अच्छा कर लिया, दो असेसर ने आपको सर्टिफाई कर दिया, राइट, आपको यस बोल दिया, और एक असेसर ने शायद उतनी अच्छी नहीं थी स्टोरी, डी कह दिया. तो YYD तो बहुत अच्छा है भाई आपका, अगर OAR 3 भी है तब भी आप अंदर हो जाओगे, 4 भी है तब भी अंदर हो जाओगे आप. तो इसलिए घबराना नहीं है. अगर एक पैरामीटर इधर उधर हो जाए तो ये मतलब while talking to you, मेरे को मतलब जो बच्चे देखेंगे इस वीडियो को उनको ये बात क्लियर होनी चाहिए उनकी माइंड में कि अगर एक आधी पैरामीटर इधर उधर हो भी जाए तो आपने अपना काम करते रहना है. वॉट नेक्स्ट, इसके बाद क्या आ रहा है, इसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ. सेम चीज SSB में भी है. अगर साइक टेस्ट, कई बार मैं देखता हूँ बच्चे बात करते हैं, बताते हैं सर मेरा टैट खराब हो गया, तो फिर देने लॉस्ट दिस थिंग की अब तो मेरा होना नहीं है इस अटेम्प्ट में. मैंने बोला यार ये किसने बता दिया तुम्हें, मतलब अपने अपने बच्चों को तो पता होता है, आप्पा के बच्चों को ये सब बात. हाँ सर डेफिनेटली. पर कई सारे बच्चे जो आप्पा के स्टूडेंट नहीं होते वो भी अप्रोच करते हैं, बात करते हैं मेरे से, पूछते हैं, डाउट्स क्लियर करते हैं. मैं बोला ये तो कहीं, ये तो कभी सही है नहीं. आपने मतलब अगर टायर खराब हो गया क्या हो गया उससे, वैट अच्छा कर लो, SRT अच्छा कर लो, चलो पूरा साइक ही खराब हो गया, क्या फर्क पड़ता है. यू डू वेरी वेल इन द इंटरव्यू, यू डू वेल इन द GTO. तो हमने जो ये तो ना तीर एक बार अपने कमान से निकल गई, उसका आप कुछ नहीं कर सकते. अब जो बची हुई तीर है ना उसकी सोचो ना, इंटरव्यू में अच्छा करो, GTO में अच्छा करो, क्योंकि अगेन कॉन्फ्रेंस में हो सकता है एक असेसर ने आपको पास नहीं किया हुआ, बॉर्डरलाइन लो बॉर्डरलाइन कर दिया आपको, बट बाकी दो टेक्निक में आपने अच्छा किया, उन्होंने दोनों ने क्लियर किया हुआ, देयर इज अ वेरी हाई चांस इन द कॉन्फ्रेंस फॉर यू टू गेट क्लियर. इसलिए ये बीच में छोड़ना नहीं, कभी भी हिम्मत नहीं हारना, लगे रहो. वेरी गुड दैट यू हैव डन दिस शोभित, आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू. सो दानिश यू स्टिल नीड टू फिगर आउट कि साला ये 15वीं बार मैं फिर से कैसे स्क्रीन आउट हो गया. बट वॉट यू सेड देयर इज सेंस, आप जो कह रहे हो मैं बताता हूँ. ऐसा नहीं होता कि एक फिक्स्ड नंबर लेके नहीं बैठते कि ये 15 में से 4 को लेना है या 5 को लेना, ऐसा नहीं होता. बट जो आप कह रहे थे ना कि अगर हार्डकोर रिपीटर है और बहुत कॉम्पिटिटिव है ग्रुप, तो उसमें कई बार क्या होता है कि आपका डिस्कशन हमें समझ में ही नहीं आता. आप इतना ज्यादा, हाँ इतना ज्यादा आप लोग मिलके बोलते हो. और मैंने अभी एक अभी जो बच्चे आते हैं, मैंने क्या किया, एक वॉइस मैसेज बनाया अपना, हाउ टू पार्टिसिपेट इन डिस्कशंस, क्या चीजें आपको नहीं करनी है, क्या चीजें करनी है. अब मैं ये बच्चे आते हैं ना तो मंडे सुबह ही मैं इनको डाल देता हूँ ग्रुप में, बोला अभी इसको सुन लो, उसके बाद पहले GD में बैठना. और कम से कम शुरू के 3-4 GD हो जाता है आपका, GD होने के इमीडिएटली बाद इसको वापस सुनना कि आपने ये चीजें फॉलो की थी क्या GD में. यस सर. आपा में बाई फार 11 GD, मतलब GD मतलब सिर्फ ग्रुप डिस्कशन नहीं, जहां जहां डिस्कशन है, जैसे GP की डिस्कशन है, 5 PPND की डिस्कशन है, 4 GD है, तो ये सब मिला के 11 हो जाते हैं.
तो आप तीन चार को भी, तीन चार जीडी में शुरू के जो होते हैं उसको होने के बाद अगर आप उसको फिर से सुनो एंड देन सी आइडेंटिफाई कि मैंने गलती कहाँ की, ये ऐसा बोला गया था करने में, ये नहीं कर पाया, तो ऐसे से क्या होता है वो दिमाग में बैठ जाता है, इसके पूरे जितने हथकंडे हैं ये समझ आ जाता है, तो वो बंदा कर बैठता। अगर ये समझ में आ जाए तो कितने भी, चाहे जितना भी गंदा ग्रुप हो या मतलब बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप हो तब भी आप कर सकते हो। बट ये दिक्कत होती है कई बार कि बहुत ज्यादा हार्डकोर अगर बनता है ग्रुप और उसमें बच्चे जो हैं बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, 15 के 15 एक साथ चिल्ला रहे हैं, तो फिर ये असेसर को भी समझ नहीं आता कि भाई बोल तो रहा है ये बंदा लेकिन बोल क्या रहा है, वी डोंट नो। तो इसमें क्या है, ऐसा हो सकता है, दिस मस्ट बी पॉसिबल, बहुत मतलब कॉन्स्टेंटली मिनिमम मतलब 5-6 तो बोल ही रहते 15 में से। हाँ, और चाहे जितना मर्जी आप उनको, उनसे चांस मांगो देंगे नहीं, और सारे मिलके चिल्लाते रहेंगे, बोलते रहेंगे, तो इसमें कई बारी थोड़ा सा माइल्ड बंदा हो तो वो छूट जाता है पीछे। ये एग्जैक्टली सर आपकी बात सच है, क्योंकि सर जो सेकंड एसएसबी में जिसमें मेरी स्टोरी आधी रह गई थी ना, उसमें जीडी में सर सब शांति से पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो आई गॉट द चांस ऑफ स्पीकिंग सर। बस तो अगर आप बोल रहे हो और आप लॉजिकल बात बोल रहे हो और आप ऑब्जेक्टिव को समझ के उसमें एक मतलब उसमें यार कंट्रीब्यूट कर रहे हो स्टोरी फॉर्मेशन में, तो आपका काम बन गया, इससे ज्यादा क्या देखना है हमने। उधर कॉन्फिडेंट है बंदा, डिस्कशन में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है एंड यू नो लॉजिकल बातें कर रहा है और ग्रुप को एक तरीके से समझाने की मतलब कन्विंस करने की भी कोशिश कर रहा है थ्रू लॉजिक, यू नो, तो ये इतना ही है, इसमें और क्या है। इट्स अ वेरी ब्रॉड फिल्टर। चलो वेरी गुड, सो दैट्स वंडरफुल टू हियर फ्रॉम मी बोथ ऑफ यू। चलो नाउ एज फार एज द साइक टेस्ट इज कंसर्न, यहाँ तो आपकी मतलब कुटाई हुई थी, मतलब दो दो बार साइक फुल टेस्ट किया था आपने, पहले क्लासेस हुई थी, तो आपको लगता है कि साइक ट्रेनेबल है? सर 100% लगता है सर ट्रेनेबल है, मतलब ट्रेन किया जा सकता है बंदे को साइक के लिए। यस सर, बट मुझे ऐसा लगता है सर कि डायरेक्शन कई बार गलत होती है, दैट हमारी पर्सनालिटी तो वही रहती है सर जो पहले थी, बट दिमाग में पहले से कहीं वीडियोस देख ली फालतू की या कहीं और से कुछ पढ़ लिया, तो वो बार बार प्रैक्टिस करके ना मैकेनिज्म ऐसा बन जाता है कि फिर हमें ऐसा लग रहा था कि हमारी पर्सनैलिटी खराब है, बट पर्सनैलिटी तो वही रहती है, पर जब गाइडेंस सही मिलती है तो स्टोरीज भी सही बनने लग जाती हैं, WAT भी सही होता है, SRT भी सही, सब सिंक्रो में अपने आप आ जाता है फिर। यू नो दिस इज द अनफॉर्चुनेट पार्ट कि आज मैं ऐसा मतलब नहीं भी बोलना चाहूंगा, बट देन द रियलिटी भी ये है कि आज इतना ज्यादा बम्बार्डिंग हो रहा है ना SSB को लेके इंटरनेट स्पेस में, तो जो सुन रहे हैं ना ये बहुत सारे कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि यार ये यार वहां तो ऐसा सुना था, यहाँ तो ऐसा बोल रहे हैं, और फिर वो पूरा दिशाहीन हो जाता है आदमी, मतलब उसको समझ ही नहीं आ रहा यार ये, मतलब पल्ले नहीं पड़ रहे होते उसको। मैं ये कहता हूँ कि यार कीप इट सिंपल। मैं अभी यू नो एक और चीज मैं बोलता हूँ आजकल, जब पहले भी आपके टाइम पे भी बोला होगा मैंने ये, एक अच्छी स्टोरी होती क्या है यार, एक अच्छी स्टोरी क्या होती है, भाई आपको एक इमेज दिखाया तो आपकी जो थीम होगी स्टोरी का, जो एक्शन होगा वो उसके साथ मिलता जुलता होना चाहिए, सिंपल, मतलब आप उसके बाहर नहीं जा सकते, आपको दिखाया ये था तो इसके इर्द गिर्द आपने स्टोरी बनानी है। सो द फर्स्ट क्राइटेरिया ऑफ अ गुड स्टोरी इज दैट इट शुड गो वेल विद द इमेज दैट वाज शोन टू यू, इट शुड रिलेट वेल विद द इमेज दैट वाज शोन टू यू। दूसरा, योर स्टोरी शुड रिफ्लेक्ट सम नॉलेज या इट शुड रिफ्लेक्ट सम इमेजिनेशन और बोथ, मतलब थोड़ा उठ के अपनी नॉर्मल लाइफ से लिखो, अपने एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे लिखो, जो सुना है आपने, खुद एक्सपीरियंस नहीं किया लेकिन सुना है देखा है, तो थोड़ा सा लेवल, मतलब एक मैच्योरिटी लेवल, एक ग्रेजुएट हो तो ग्रेजुएट के हिसाब से वो मैच्योरिटी लेवल होनी चाहिए, और अपने लाइफ से जो देखा है एक्सपोजर के बेसिस पे ही लिखेगा आदमी, उसके बेसिस पे ही रिलेट करके लिख दो, और क्या चाहिए उसमें। हाँ ये है, और ये है कि उसके तीन हिस्से होने चाहिए, पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर। आपको दिखाया इमेज तो वो ये प्रेजेंट में लिखना है, और पास्ट तो जो दिखाया उस पर ज्यादा लिखोगे, नेचुरल सी बात है। अगर मैं आपको पेन दिखाऊंगा, बोलूंगा भाई इस पे मेरे को 10 सेंटेंस बोल, तो आप पेन के बारे में ही बोलेंगे ना मैक्सिमम, है ना, पेन के बारे में बोलेंगे कि पेन किस लिए यूज होता है, ये सब थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देंगे, उसके बाद पेन काम कैसे करता है इसी पे बोलना पड़ेगा, और क्या बोलोगे आप, राइट। तो जो दिखाया गया है उस पे प्रेजेंट में आपने ज्यादा लिखना है स्टोरी, सिंपल एज दैट। ये तीन क्राइटेरिया अगर भेजे में बैठ जाए तो आदमी मेरे ख्याल से कोई भी इमेज पे एक डिसेंट
स्टोरी लिख सकता है ना। तो आप यहाँ से जाने के बाद कैसे प्रैक्टिस की थी आपने, टैट की कैसे प्रैक्टिस की थी? यस सर, दैट्स व्हाट आई वाज कमिंग ऑन कि दिनेश हैज मींस इसने टैट जितना मास्टर किया है सर आफपा से और उसके जो नोट्स से सर उतना टैट किसी ने मास्टर नहीं किया है। इवन मैं आपको बताऊं सर, वी ऑल द थ्री ऑफ अस यूज्ड टू डिस्कस बिफोर गेटिंग रिकमेंडेड एंड पोस्ट गेटिंग रिकमेंडेड ऑल्सो वी आर डिस्कसिंग बिकॉज वी नीड टू गाइड अदर्स सर। सारे लोग हमको फोन करते हैं सर, यू वोंट बिलीव दिस एंड आई वॉन्ट टू से इट बिकॉज द गाय हिमसेल्फ वॉन्ट मी टू से दिस। देवांश करके एक लड़का था सर इलाहाबाद में एंड ही वॉज सर स्ट्रगलिंग वेरी मच। ही जस्ट गॉट स्क्रीन एंड ही वॉज नॉट अवेयर ऑफ एनीथिंग अबाउट द साइक एंड ऑल बट ही वॉज हैविंग योर बुक सर। तो दिनेश एंड आई बोथ ऑफ अस सेट टुगेदर विद हिम सर और हमने उसको सर टैट के बारे में जो बेसिक हमारे नोट्स थे जो भी हमको नॉलेज हुई थी सर जब तक जो हम प्रिपेयर करके आपस में बातें करते थे वो हमने सर उसको बताई कि तेरी इस स्टोरी के हिसाब से ऐसा होना चाहिए इसके हिसाब से ऐसा। तीन चार पिक्चरों पे हमने डिस्कस किया सर एंड ही टू गॉट रिकमेंडेड सो ही स्टिल कंसीडर्ड ऑल ऑफ अस कि हाँ यार भाई तुम लोग मतलब लाइक सच मीन्स प्लीजेंट थिंग टू नो सर कि वो बंदा मतलब रिकमेंड हो गया एंड हमने उसको 2-3 घंटे डिस्कस किया सर। तो दिनेश हैज लाइक टैट को मास्टर कर लिया सर इसने। देखो मेरे को यू नो क्या होता है, आई टेल यू, आफ्पा में 14 दिन का वक्त होता है, सिर्फ 14 ही दिन है आपके पास। और कई बार मैं देखता हूँ ना कि क्लास चल रही है, कोई पढ़ा रहा है, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं कई बार ऐसे देखता हूँ, स्कैन करता हूँ, बच्चे आधे बैठे होते हैं, कोई चपकी मार रहा है, कोई ऐसा डिसइंटरेस्टेड सा बैठा हुआ है, या मतलब सी यार आखिर 14 दिन की बात है। अगर आपने उस चीजों को सोच मतलब एक मोटिवेशन होता है, एक खुद का एक मोटिवेशन होता है कुछ बनने का, तो अगर आप में मोटिवेशन है तो मैं तो समझता हूँ हर छोटी छोटी चीजें आपको बताई जा रही है यहाँ पे, उसको आपने लिख लिया, उस पर थोड़ा रिफ्लेक्ट कर लिया, 2-4 दिन थोड़ी सी प्रैक्टिस कर दी, तो ये क्या सारा मेरे को अजीब लगता है, ये कोई रॉकेट साइंस थोड़ी ना है, बड़ा सिंपल है, डैम सिंपल। बट वो इंटरनल मोटिवेशन, हाउ मच हाउ अटेंटिव यू आर इन द क्लास, डू यू टेक नोट्स आउट ऑफ दैट एंड डू यू रिफ्लेक्ट ऑन दोज नोट्स, डू यू सिट डाउन एंड यू नो प्रैक्टिस, घर जाके थोड़ी और मेहनत कर ली है अपने, तो इट इज वेरी इजी है ना, इट इज डैम इजी। आप मतलब मेरे को लगता है कि इसमें ऐसे सर बोलूंगा कि अगर आप सारे स्टूडेंट्स के नोट देखेंगे ना तो उसमें आपको इतना डिफरेंस मिल जाएगा कि किसी ने तो सारी डिटेल्स नोट कर ली एक क्लास की। अब मैंने सर साइक को इसलिए भी ज्यादा फोकस दिया बिकॉज इन माई ओन एनालिसिस ऑफ 12 अटेम्प्ट आई वॉज थिंकिंग कि आई वॉज लैकिंग इन साइक, तो मैं थोड़ा और ज्यादा अटेंटिव था साइक को लेके, तो इसलिए मैंने हर छोटी से छोटी बात लिखी उसकी। ये बहुत बढ़िया है ना, मैं तो वही कह रहा हूँ, अगर कोई फ्रेशर है उसने तो देखो उसने तो हर बारीकी से चीजों को नोट करनी चाहिए, अगर तो बनना है ना कुछ। यस सर, आप आए हो, बनना है आपको, आपके अंदर वो मोटिवेशन है, तो मैं वो भी बच्चे दिखते हैं जो ना हर बात को ऐसे गौर से सुन रहे होते हैं, फट से लिखते हैं, कुछ आपने एक बात बता दी फट से लिख लेते हैं, फट से लिख लेते हैं, वहीं से हमें समझ में आता है ये बंदा पक्का बन रहा है सर, ये पक्का बन रहा है, ये पक्का बन रहा है, मोटिवेशन दिख जाता है हमें यहाँ पे। सो मेरा ये कहना है कि यार कोई भी चीज ना ऐसे आसानी से नहीं आ जाएगा। देखो ये जो आपने अपने फ्रेंड की बात बताई जो वहां पे बैठ के आपने थोड़ी सी उससे शेयर की कि आपने क्या सीखा टैट, उसको थोड़ा सा सिखाया, किताब थी मेरी उसके पास, मैं ये नहीं कह रहा कि देखो उसमें उसमें बहुत सारी अच्छाइयां पहले से रही होगी, राइट, तो आपने सिर्फ उसके सोच को एक छोटी सी डायरेक्शन दे दी लास्ट मोमेंट में, राइट, ऐसा अपने बहुत पॉजिटिव रहे होंगे उस बच्चे में, आपने बस वो लास्ट मोमेंट वो अंधेरे में तीर मार रहा है शायद, उसको मतलब क्लैरिटी नहीं है कि भाई करना क्या है इसमें, पर आपने बस उसके उसके उसमें एक फोकस दे दिया कि भाई ये ऐसा ऐसा है, बट वो कर गया, वो इतना ही होता है। आई एम सेइंग वो बैठा हुआ SSB में उसकी उसको लग रहा हुआ यार अभी नेक्स्ट साला कल सुबह साइक है और वो क्लैरिटी नहीं है, तो वो आपसे मिल गया, देखो वो भी एक बात है ना, संजोग की बात है, वो आपसे मिल गया, आप बैठ गए, उसको 4 चीजें बता दी, उसको हो सकता है मस्ट हैव गॉट द हैंग ऑफ इट, ये हैंग ही चाहिए, इसमें कोई बहुत बड़ा रिसर्च करना है या बहुत बड़ा साला कुछ तैयारी करनी है, बट वो दिशा मिल जाए कि भैया लिखना क्या है, कैसे लिखना है, पास्ट में लिखना है, प्रेजेंट में लिखना है, फ्यूचर में लिखना है, जैसा इमेज वैसा, जैसा देश वैसा वेश, साला जैसा इमेज वैसे लिखना है, नेगेटिव इमेज है तो नेगेटिव बनेगी ना स्टोरी में, आएगी नेगेटिविटी, नेगेटिविटी नहीं है, हाईलाइटेड पॉइंट था सर ये साइक की क्लास का। हाँ, अगर इमेज में नेगेटिविटी है तो भाई तुम क्यों भाग रहे हो उसको छोड़ के, प्रॉब्लम है तो एड्रेस करो, हाँ एड्रेस करो, और नहीं है नेगेटिविटी जबरदस्ती क्यों डाल रहे हो प्रॉब्लम,
रिकमेंडेड नॉट जॉइंट स्टूडेंट्स भी पढ़ाने लग गए और कॉन्फ्रेंस स्टूडेंट्स भी पढ़ाने लग गए, ये तो बड़े सारे बाबा आ गए एसएसबी के, तो मैं इसलिए बहुत कम बोलता हूँ आजकल यूट्यूब में, कोई बात नहीं आपको अंदर से भी कुछ मेहनत करनी पड़ती है और कुछ चीजें सर मतलब हार्ड एंड फास्ट नहीं हो सकती जैसा आप बता देते हो। कई सारे आप देखेंगे यूट्यूब पे शॉर्ट ऐसे मिलेंगे, ऐसा करो ऐसा मत करो, ऐसा करो विल वॉट इससे बनाओ, वुड शोड इससे बनाओ, कुछ भी सर मैं आई विल नॉट टेक नेम द चैनल सर, बट आप देखेंगे ना सर इट्स लाइक लिटरली कंफ्यूजिंग सर, नॉन प्लस एनवायरमेंट है पूरा यूट्यूब पे, मतलब ट्रिक्स एंड ट्रिक्स एंड ना शॉर्ट ट्रिक्स तो ये उसमें हो ही नहीं सकता ये मतलब, और ये बहुत बड़ा वो भी नहीं है, बस सही चीज समझ लो, सही चीज समझ के थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, स्पीड ऑफ राइटिंग बढ़ जाती है क्योंकि वहाँ टाइम प्रेशर में लिखना होता है, तो आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस की है तो इतना जल्दी आ जाता है आपका लिखने की स्पीड बढ़ जाती है, पर्टिकुलरली वैट वगैरह में। वेरी गुड, 10 सेट डले हुए हैं सर यूट्यूब पे आप पाके, अगर वो 10 को कोई प्रैक्टिस कर लेना तो मतलब आई कैन बेट सर कि आपका वेट में 60 आउट ऑफ 60 होके जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी उसमें अगर 10 सेट को कर लिया तो किसी ने। हाँ नहीं बट वो भी है कि ये समझ के करें कि लिखना क्या है, मतलब कैसे लिखना है। हाँ एग्जैक्टली, एक सेंटेंस कन्वर्जन वाली चीज है। हाँ सजेशन सजेशन लिखता रहेगा फिर बढ़ जाएगा वो, तो थोड़ी सी गाइडेंस थोड़ा सा प्रैक्टिस। हाँ एक चीज बोलना चाहूंगा सर, ये जो मतलब वीडियो जो मिस गाइड कर देती है ना, इसका मतलब मेन रीजन ये होता है कि सर कॉन्टेक्स्ट नहीं होता उसका कुछ, और जब हम प्रॉपर सोर्स से गाइडेंस लेते हैं तो हमें पता रहता है कि किस कॉन्टेक्स्ट में बात बोली जा रही है, कि ये चीज करनी है तो क्यों, नहीं करनी है तो क्यों, क्योंकि विद एग्जांपल जब हमें पता लगेगा कि हाँ इस सिचुएशन की बात हो रही है यहाँ पे, और वो छोटे छोटे शॉर्ट्स में बस एक चीज बोल के निकल जाते हैं वो, और फिर वो मिसगाइडेंस हो जाती है। आ, और बच्चे उसी को पकड़ के बैठ जाते हैं उसको कॉन्टेक्स्ट में। अशोक सर ने यह सिखाया था कि सेंटेंस को कन्वर्ट कैसे करते हैं, जैसे कोई सेंटेंस है हेल्प तो भी जनरली मतलब आइडिया ये आता है कि वी शुड हेल्प द पुअर, पर उन्होंने बताया था कि आपको ऑब्जर्वेटरी सेंटेंस मतलब लिखना कैसे है, वी शुड हेल्प द पुअर अच्छा है, बट अगर आप गरीब की मदद करते हो तो उससे होता क्या है, इट इम्प्रूव द सोसाइटी, इट गिव्स यू सेटिस्फेक्शन, तो ऑब्जर्वेटरी सेंटेंसेस आर लाइक कि हेल्पिंग पुअर गिव्स यू सेटिस्फेक्शन, हेल्पिंग पुअर इम्प्रूव द सोसाइटी, तो ऐसे करके जब बनाना सीखा ना उसको सेंटेंस को, तब समझ में आया कि हाँ यार इस तरीके से सेंटेंस लिखे जाते हैं। Correct. Very true. That's yes. good. Very good. So interview तो सबके दोनों के अलग अलग ही हैं, तो obviously आपसे तो पूछा होगा दानिश की इतने attempt हो गए, 6 बार pass out, 6 बार you know screened out, 13 होने के बाद आप 12 होने के बाद आए थे, तो 13 में recommend हुए थे और 15 में हुआ था, 13 में conference out हो गया था, 13 में कॉन्फ्रेंस आउट हुए थे, 12 के बाद आए थे आप आफ्पा में, 13th में कॉन्फ्रेंस आउट हुए थे, 14th में बन गए थे आप, यस सर, और 15th में स्क्रीन आउट, स्क्रीन आउट, बट आप कह रहे थे ना दो रिकमेंडेशन आपका, एक एयरफोर्स का भी है, 16th में रिकमेंड हो गया सर आईएमए के लिए, 16 में फिर से हो गया, वेरी गुड, तो आपसे तो पक्का पूछा होगा कि व्हाट हैपेंड एंड यू नो हाउ यू नो व्हाट इज व्हाट डू यू थिंक इज योर वीक एरिया, व्हाई यू कुड नॉट डू वेल इन द प्रीवियस अटेम्प्ट, पूछा ही होगा, यस सर हमेशा पूछते हैं सर वो बट इस बार मैं थोड़ा चेंज करा सर मैंने, क्योंकि जब मेरा इंटरव्यू हुआ था विद कर्नल राहुल तो उन्होंने क्या मतलब मैंने उनसे ये सोच के गया था मैं कि मेरे को इंटरव्यू के अपने सारे डाउट्स क्लियर करके ही निकलना है रूम से, तो मैंने उनको वही आंसर दिए जो मैं पहले से दे रहा था ताकि मेरे को फीडबैक मिल जाए कि ये आंसर सही भी है या एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि मैं अपने हिसाब से सही मान के चल रहा हूँ, तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मेरे को बताया कि मैं बहुत ज्यादा ओवर क्रिटिकल हो रहा हूँ कि मैं जो की जो क्वालिटीज हैं उन्हीं को मेंशन कर रहा हूँ अपनी वीक क्वालिटीज में, उन्होंने बोला कि व्हेनेवर दे आर कमिंग फॉर वीक क्वालिटीज यू हैव टू मेंशन दी आइदर दी सिचुएशन कि किस सिचुएशन में तुम्हें लग रहा है कि तुम वीक हो, या फिर मेंशन अबाउट दी टेस्ट कि इन दीज टेस्ट आई लैग, और मैं सर वो क्वालिटीज लेके चल रहा था कि आई थिंक आई एम नॉट एबल टू सॉल्व प्रॉब्लम्स और करेज थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, ये दिक्कत आ रही है, मैं उस तरीके से जा रहा था, तो उन्होंने एक तो ये चीज मेरी क्लियर करी कि मेरे थोड़े बहुत आंसर्स वहीं से मॉडिफाई हो गए, और दूसरा सर जब उन्होंने क्लास ली थी इंटरव्यू के जब होने से पहले सबके एक क्लास हुई थी तो उसमें उन्होंने बताया था कि एक प्रोबेबल अच्छे आंसर्स की एक तरह से उन्होंने मतलब
इनडायरेक्ट वे में उन्होंने डेफिनेशन दे दी थी हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, तो वो मैं ढंग से नोट कर रहा, नोट बना रहा था सर। उसके बाद हम तीनों ने आपस में डिस्कस करा रूम में आने के बाद कि यार ये आंसर थे, क्या क्या हम ऑप्शन दे सकते हैं कि यार ये बोलेंगे तो अच्छा लगेगा कि नहीं, ये बोलेगा तो कैसा लगेगा। तो उसके बाद अपने नोट्स में मैं सारे वो प्रोबेबल आंसर्स में लिखते जा रहा था कि हाँ ये सारे हो सकते हैं। और जब इंटरव्यू दिया सर को तो मैंने वहां से सारी चीज़ें फिर क्लैरिफाई कर ली। तो उसमें वन ऑफ द क्वेश्चंस वाज कि सर मैं इसका ये आंसर मेरा ठीक था कि मतलब कोई ज़्यादा अटपटा तो नहीं लगाए अबाउट माई प्रीवियस अटेम्प्ट में, क्यों नहीं हुआ इसलिए। ग्रेट, तो एक्चुअल एसएसबी में जब आप रेकमेंड हुए थे, यस सर, तो उस एसएसबी में भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस, कॉमन क्वेश्चन जो पहले आप आपसे पूछा गया था, इस बार फिर से पूछे गए होंगे, कई इतने अटेम्प्ट हो गए, क्या हुआ क्या नहीं, तो आपको क्या लगा कि आई मीन यू आर एबल टू फ्रेम योर आंसर्स बेटर एंड प्रेजेंट इट बेटर? सर आंसर तो ऑलमोस्ट आई हैव फ्रेम्ड, बट द थिंग आई लर्न्ड वाज कि टू बी प्रिसाइज। यस सर, इन द एयरफोर्स एसएसबी आई फेल्ट कि टू द रिपीटर लाइक इन 20 टू 30 मिनट इट इज द एवरेज टाइम फॉर द इंटरव्यू प्रोसेस, एंड some candidates are like elaborating the answer, so they doesn't want that kind of answer. They were expecting ki we need to be precise, jo pucha ja raha hai uska answer do aur aage badho. So even they were not even asking for the examples of the qualities we are mentioning about our friends or our parents, uske examples bhi nahi puch rahe the wo, precise hoke answer do aur aage badho. So is thoda sa mereko lagta tha sir ki main verbose ho raha hu ki ek cheez ko repeat karna ho gaya mere answers mein, so wo cheez bhi Colonel Rahul ne mereko mention kari thi ki like to be precise. वो हाव भाव से भी पता लग जाता है सर इंटरव्यूइंग ऑफिसर के, ये तुम फालतू में ज्यादा बोल रहे हो। चलो ग्रेट, वेरी नाइस, वेरी नाइस। एंड शोभित, हाउ वाज योर इंटरव्यू एक्सपीरियंस? सर आई हैव गिवन टू। अच्छा ये बताओ शोभित, आपके मतलब कितने अटेम्प्ट हो गए थे? सर दो अटेम्प्ट, पहले मैं आई वाज कॉन्फ्रेंस आउट एंड सेकंड में आई गॉट रिकमेंडेड। कितने आपका हो गया, मतलब आपकी yes. जर्नी दानिश इतनी लंबी नहीं थी और इतनी सर टीडियस भी नहीं थी सर मेरी, जल्दी आसानी से हो गया सर, मुझे तो ऐसे ही लगा, अगर नोट्स को अच्छे से पढ़ा और हो गया तो। इन माय फर्स्ट अटेम्प्ट सर, इन माय फर्स्ट इंटरव्यू, इट वाज टेकन बाय प्रेसिडेंट सर। तो व्हाट हैपेंड सर, दैट द होल इंटरव्यू वाज गोइंग वेल, आई वाज आंसरिंग एवरीथिंग, बट सर आई हैव दिस बैगेज इन माय माइंड कि वो जो मैंने आपको मार्कशीट वाली चीज बताई है, तो आई थॉट कि यार मैंने जीडी प्रिपेयर नहीं करा इतने अच्छे से, और मेरे को है ना अभी जनरल नॉलेज नहीं है अभी क्या चल रहा है, करंट अफेयर नहीं पढ़े, तो अब मैं पता नहीं क्या बोलूंगा इनको। पर 15 मिनट उन्होंने सिर्फ पीआईक्यू पे डिस्कस करा, क्योंकि फ्रेशर्स के साथ अधिकतर ऐसे ही होता है। लास्ट में सर मैंने ऐसा बोला कि इट वाज काइंड ऑफ सर कि एक ब्लंडर टाइप से था मेरी तरफ से, तो आई मायसेल्फ टोल्ड कि मुझे ऐसा लगता है सर कि इट वाज नॉट माय बेस्ट वो, जबकि मेरा अच्छा जा रहा था, क्योंकि क्या एक्सपीरियंस कम था सर। आपको जब एक्सपीरियंस कम होता है ना, तब आप कई भी चीजें जो आपको सिखाई हुई है ना वो आप मिस कर जाते हो, तो वो एक्सपीरियंस क्योंकि कम था। तो उन्होंने सर मुझे फिर, ये मेरे साथ ही हुआ और किसी के साथ नहीं सर, कि उन्होंने 10 मिनट तक मुझे एडवाइस करा कि तुम ये भी कर सकते हो, क्योंकि क्या सर मेरे बैकग्राउंड को लेके कि तुम इसके अलावा एसएससी भी दिया करो, बोले ये भी देना, और तुम दूसरी एग्जाम्स की भी प्रिपरेशन करो, ये करो वो करो, बहुत उन्होंने 10 मिनट तक अच्छे से एडवाइस किया मुझे। तो ये एक ऐसी चीज थी जो अच्छी हुई। एक फनी इंसिडेंट भी हुआ कि बाहर आके मैंने मेरे साथ वाले को बताया कि ऐसा हुआ है, तो अगला इंटरव्यू उसका था, तो उसने भी अंदर जाके बोला कि सर कैन यू गिव मी सम गाइडेंस, तो उन्होंने बोला कि यू कैन मूव आउट, आई एम नॉट योर गाइड। ऐसे कुछ किस्से हुए सर अच्छे से, बट हाँ सर वो इंटरव्यू में ऐसी मिस्टेक थी जो मैंने की थी, जो मुझे नहीं करना थी, क्योंकि एवरीथिंग वाज गोइंग स्मूथ, तो मेरे को उसको स्मूथली एंड करना था। सेकंड इंटरव्यू में सर मैं सीख गया था, क्योंकि पहले वाले में, और मैंने इस बार प्रॉपरली देखा कि कुछ ऐसी चीजें थी जो मेरे नोट्स में ही थी, पर मैंने ना उन पर ध्यान नहीं दिया। कुछ छोटी चीजें ऐसी होती है सर जो आपके नोट्स में ही होती है, जैसे नोट्स में सर ऐसा बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ था कि आप जो भी बोलो ना, मतलब इट शुड बी स्ट्रेट। राहुल सर ने ऐसा लिखा हुआ था कि एवरीथिंग शुड बी लाइक फ्रॉम दिस एंड टू दैट एंड, वो बिल्कुल एक ही शब्द में, एक ही सेंटेंस में खत्म हो जाना चाहिए मतलब। तो मैंने ना सोचा कि यार मैंने कुछ चीजें जो है ना वो मिस कर दी है मेरे नोट्स में से, तो मैंने उसका ध्यान दिया। ये वाला जो इंटरव्यू था, बहुत कॉन्फिडेंटली सर इस इंटरव्यू को मैंने दिया इस बार, तो जबकि मतलब बहुत ईजिली गया था मैं इंटरव्यू में, पूरा इंटरव्यू अच्छे से चला, सारी सिचुएशन, इवन सर मैंने उनको ये तक बताया कि मैं कैसे अपने डेली टास्क कैसे करता हूँ, एंड ही वाज टू इंटरेस्टेड टू लिसन ऑल दोस। उनने मेरे को पेपर के नाम पूछे सर, इवन आई यूज्ड टू डिलीवर न्यूज़पेपर सर, तो उन्होंने मुझसे पूछा कौन कौन से न्यूज़पेपर आते हैं हिंदी में, तुम डिलीवर करते थे वो सब बताओ, तो मैंने उनको वो सब चीजें बताई। हॉबीज और इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है मेरी सर, उस पर बहुत देर तक डिस्कशन चला। तो दिस सेकेंड इंटरव्यू में सारी जो खामियां थी उनको खत्म कर लिया सर। ग्रेट, इसी क्या होता है अगर जैसे किसी आपके फर्स्ट इंटरव्यू में
इंटरिंग ऑफिसर ने लास्ट मिनट 10 मिनट आपको कुछ एडवाइजर्स दिए, गाइड किया, यू नो इसका एक ही इंटरप्रिटेशन हो सकता है कि यू नो ही फाइंड कि यार ये बंदा ठीक ठीक है, ये छोटी मोटी गलतियां कर रहा है, तो इसको मतलब देखो कोई भी अपना टाइम आपके साथ क्यों देगा या आपको आपको क्यों कोई चीज चार चीजें बताएगा, इसलिए बताए कि उसको लगता है यार बंदा देखो निकल सकता है, ये अब ये बेवकूफी कर रहा है ऐसे छोटी छोटी, तो उसको थोड़ा सा कवर करके आपको यू नो आपको थोड़ा सा गाइड कर दिया, तो दैट्स अ वेरी गुड थिंग यू नो। वो कई सारे इंटरव्यूइंग ऑफिसर्स करते हैं ये और असेसर्स करते हैं, और एंड उसके बाद आपने सबसे अच्छी बात ये है कि आप आने के बाद आपने इंट्रोस्पेक्ट किया, रिवाइज किया कि भाई मैंने क्या क्या किया, नोट्स के हिसाब से मैंने क्या क्या गलती की होगी, और उसको आपने अगली इसमें चेंज कर दिया, यार यही तो ग्रोथ है। Yes, sir. अभी यू नो दानिश 12 अटेम्प्ट नहीं हो पाया उसके बाद आपको पहुंचा, मैं नहीं कहता हूं कि आप पा ही नहीं, कहीं किसी के भी पास जाता तो शायद थोड़ा पहले चला जाता। हाँ सर, तो इतना yes, इतने गोते नहीं खाने पड़ते, ये पहली मैं ना हरदम कहता हूँ ये कि मैं इफ यू रिमेम्बर ओपनिंग ब्रीफिंग में ये कहता हूँ जो फर्स्ट क्लास होती है उसमें मैं कहता हूँ कि यू नो एसएसबी इज नॉट अ रॉकेट साइंस, हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, हम एवरेज एवरेज ऑफिसर्स का कॉन्सेप्ट है यार, हम कोई आइंस्टाइन थोड़ी ना ढूंढ रहे यू नो, और इतने इतना एवरेज लेवल का भी बंदा नहीं होगा, ऐसा हो नहीं सकता, मतलब इट इज नॉट दैट यू पीपल आर सो बैड कि तुम वहां क्लियर नहीं हो पा रहे हो, तुम बहुत ही बेकार हो, मतलब एवरेज है भी बदतर हो, ये तो है ही नहीं बात। बात यही है कि यार मैं मेरे अंदर है लेकिन मेरे समझ नहीं आ रहा मैं इसको कैसे कैसे प्रोजेक्ट करूं, मैं कैसे प्रोजेक्ट करूं अपने आप को, कैसे दिखाऊं कि भाई उसे पसंद आ जाऊं मैं, और यही रहता है सिर्फ प्रोजेक्शन का रहता है कि हाउ डू यू प्रोजेक्ट योरसेल्फ। अब बहुत ज्यादा बोलते रहोगे तुम यार, सुनने वाला भी ना वो बेचारा वो 8-9 इंटरव्यू रोज करता है मेरा इंटरव्यू ऑफिसर, और तुमसे बात कर रहा है और तुम सारा रील पे रील छोड़े जा रहे हो तुम मतलब वर्बोस हुए जा रहे हो, जो पूछ रहा हूँ उसको छोड़ के बाकी सारी चीजें बता रहे हो, वो कहीं ना कहीं अपसेट हो ही जाएगा, मतलब इट इज वेरी नेचुरल दैट ही विल गेट अपसेट एंड ही विल नॉट टेक इंटरेस्ट इन यू। यस सर, वो दिख जाता है सर, फेस पे दिख जाता है उसके। हाँ वो अपने आप ही वो सुकड़ने लगता है फेस, यार यार जल्दी खत्म कर भाई तुम यार वो अब बोल नहीं पाएगा आपको, वो बस अंदर दिख रहा है अपने आप देख पा रहे हो ये चीज उसके फेस में, तो इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग यू नो, क्या पूछा उसका जवाब दो ना यार, बी ब्रीफ एंड टू द पॉइंट, ये लंबा लंबा बोलना ही नहीं यार, जितना पूछा उतना बोलो, और उनको और सवाल पूछने इस चीज के ऊपर तो और सवाल पूछेंगे आपसे। Freshers typically आपकी PAQ 80-90% of your interview will be based on your PAQ. Freshers. अब दानिश जैसे भीष्म पितामह होंगे 12 अटेम्प्ट के बाद आ रहा है तो उनको भी ये पता है कि इसको सब कुछ पता है। हाँ सर। इतना एक्सपीरियंस हो रखा है, अब मैं क्या PAQ पूछूंगी तो रत्ते तोटे की तरह सब तैयारी करके आया होगा ये, मतलब इसको सब कुछ मैं पूछूंगा तो खड़ उगल देगा एकदम यू नो, वंदे भारत ट्रेन दौड़ा देगा ये, तो इसीलिए वो क्या करते हैं थोड़ा अनकन्वेंशनल कर देते हैं उसको, दे विल गो ना सीक्वेंस चेंज कर देंगे, कहीं से भी शुरू कर देंगे, किधर भी ले आएंगे, तो ओरिजिनल जो सीआईक्यू उसको मिक्स कर देते हैं सर, मिक्स कर देते हैं सर, मेरे साथ भी ऐसे किया सेकंड वाले में, उनको तो एजुकेशन वाले में स्पोर्ट्स वाला नीचे से डाल दिया थोड़ा सा। हाँ तो वो तो है, तो वो करेंगे क्योंकि ओरिजिनलिटी देखना है, अनफेमिलियर सिचुएशन बना देंगे कि उसमें कैसे रिस्पॉन्ड करता है बच्चा, इट्स गुड। तो मेरे मैं ये भी कहता हूँ तो कई सारे बच्चों को, और ये असेसर्स एसएसबी में भी कहते हैं कई बार, जब उन्हें पता चलता है ना कि यार ये बंदा बहुत क्लोजली हट रहा है या क्लोजली रिजेक्ट हो रहा है, तो कई बार एसएसर्स एंट्रिंग ऑफिसर खुद ही बोल देते हैं यार व्हाई डोंट यू हैव यू टेकन एनी प्रोफेशनल हेल्प, राइट। तो मेरे ख्याल से ना अगर 1-2-3 में नहीं हो रहा है ना तो इट इज ऑलवेज यू नो गुड दैट You take a professional help and understand कि कहाँ जा रहा हूँ मैं गलत, और छोटी सी चीज होगी वो, there must be some very small little things here and there, उसको अगर अपने ने सही जगह पे डाल दिया तो अपन you know we will be able to project ourselves better and you know we'll be able to get through. सर आपने एक चीज बोली कि 2-3 में अगर नहीं हो रहा है तो प्रोफेशनल हेल्प, सर मैं तो बोलूंगा कि अगर आपको करना ही है तो व्हाट इज द प्रॉब्लम इन टेकिंग द गाइडेंस बिफोर योर फर्स्ट अटेम्प्ट ओनली, गोल्डन चांस रहता है सर वो। That's a golden chance, there is no doubt. अब ये भी क्यों है, golden chance क्यों है?
इसलिए कि यू नो फ्रेशर्स के ग्रुप में जनरली जो बच्चे आते हैं तो वो थोड़े से अब एवरीथिंग इज न्यू, एवरीथिंग इज अनफेमिलियर फॉर देम, थोड़े एंशियस भी होते हैं, थोड़ा सा स्ट्रेस रहता ही अंदर, और उसमें ना बहुत बहुत खुल के नहीं आते बाहर। तो उसमें जैसे आप कहीं मतलब आप सपोज आफपा से करके गए हो और आप फ्रेशर हो, तो यार आप आफपा ने तो आपको ऑलरेडी खोल दिया है इधर पूरा, राइट और वहां जब तुम देखोगे बाकी थोड़े से सहमे सहमे से हैं और थोड़ा ज्यादा बोल नहीं रहे हैं, बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं है, बहुत ज्यादा वो यू नो वो डोमिनेटिंग टाइप ग्रुप नहीं है, तो आप नेचुरली बहुत अच्छा कर जाओगे उधर। यस सर, सो दैट इज द रीजन दैट यू नो यू गॉट दैट एक्सपोजर, वो एक्सपोजर आपको मिल गया, वो एक्सपीरियंस आपको मिल गया, तो आप ऑब्वियस सी बात है कि यू विल डू मच बेटर। सो देयर इज एब्सोल्युटली, अगर बनना ही है करना ही है, ये अगर आपने ठान लिया ये करना है, इट इज ऑलवेज गुड टू बी प्रिपेयर्ड, ऑलवेज गो वेल प्रिपेयर्ड एंड यू नो गिव योर बेस्ट शॉट इन द फर्स्ट अटेम्प्ट। और आप देखो यू नो फर्स्ट अटेम्प्ट वाले भी कई सारे ऐसे निकलते हैं, बहुत सारे निकल जाते हैं पहली बार ही, क्यों साला बार बार जाए, साल भर वेस्ट करें, जूनियर बन जाए, जो आपके क्लासमेट्स होंगे तो पता नहीं कहाँ पहुंच गए होंगे, जो आपके क्लासमेट उन्होंने ट्राई किया हो वो अभी आपको सर्विस में मिलेंगे तो साला वो बोलेंगे यार तू इतना पीछे रह गया 6 साल, वही सर बैचमेट आपके सीनियर हो जाते हैं सर, सीनियर हो जाते हैं। तो दैट इज सर, इसमें एक चीज ऐड करूंगा कि जो मतलब फ्रेशर जब जा रहे होते हैं ना, तो अगर जैसे आप इधर उधर से सब लोग वीडियोस देख रहे होते हैं, अगर प्रोफेशनल गाइडेंस नहीं लेते ना, तो आजकल सर बिना यूट्यूब पे वीडियो देखे तो कोई भी नहीं जाता, वहीं से सर प्रॉब्लम, वहीं से प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है सर। वेरी ट्रू, क्योंकि प्रोफेशनल गाइडेंस ली नहीं उन्होंने, और दिमाग में पर कुछ तो आ गया कि टीएटी में ये करना है, इसमें ये करना है, वो कुछ आइडिया तो सब लेके जाएंगे। हाँ, दैट कॉजेस मोर हार्म देन एनी गुड। यस सर, दैट कॉजेस मोर हार्म देन एनी गुड, राइट। इवन सर अब जैसे हम रिकमेंड हो गए, मैं तो जो मेरे से भी कोई पूछता है तो मैं सबसे पहले यही बोलता हूँ उसको कि यार तेरा कोई छोटा मोटा डाउट है तो मैं बता दूंगा तेरे को, नहीं तो अदरवाइज गो फॉर अ प्रोफेशनल गाइडेंस, क्योंकि अब मैं कुछ भी तेरे को बता दूंगा तो उसको दिमाग में हमेशा के लिए रख लेगा और फिर वो बैकफायर भी कर सकता है, वो तेरे लिए शॉर्ट ट्रिक बन जाएगा वो। हाँ, वो exactly. इंस्टाग्राम पे शॉर्ट देखते हैं ना, उस टाइप का बन जाएगा वो, फिर बता नहीं पाऊंगा। हाँ सर, तो मैं ये सब यही बोलता हूँ कि भाई किसी ऐसे बंदे के पास जाओ जो खुद असेसर रह चुका है, उनसे गाइडेंस लो, वेरी ट्रू, ताकि तुम्हें पहली बार में सही चीज दिमाग में फीड हो। दैट इज दैट करेक्ट ओरिएंटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी ट्रू। तो अभी जीटीओ में आते हैं भाई, कैसा बेस्ट पार्ट? बेस्ट पार्ट, ओके सर, बट जीटीओ टेक्निक है ना सबसे सबसे डिफिकल्ट टेक्निक होता है ये, राइट? सो इट इज आवर बेस्ट पार्ट बिकॉज ऑफ योर गाइडेंस। नहीं नहीं, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, मैं ऐसा सुनना नहीं चाह रहा था, मैं ये कह रहा हूँ जनरली क्या होता है, टेल यू आई मीन मैं तो जीटीओ रहा हूँ, जीटीओ टेक्निक में ना द रिकमेंडेशन रेट ऑफ द जीटीओज इज बाय फार द लीस्ट इन द एंटायर सिलेक्शन सिस्टम। तो अब लोग बोलते हैं कि ऐसा क्यों होना चाहिए, अगर बंदे में है तो वो तो यहाँ पे भी दिखना चाहिए, ये ऑल दिस यू नो कॉन्फ्लिक्टिंग क्वेश्चंस। इट्स वेरी सिंपल यार, मैं एक तरीके से इसको पता कैसे देखता हूँ कि दिस इज ये ना ये एब्स्ट्रैक्ट एंड प्रैक्टिकल का समावेश है, मतलब इट इज जैसे आपका साइक है या इंटरव्यू है, इट इज वेरी एब्स्ट्रैक्ट बाई नेचर, वहां तो आप कुछ भी लिख दो कुछ भी बोल दो, हाँ ठीक है उसके लिए भी आपके पास वो होनी चाहिए तो बोलोगे आप, अगर है आपके अंदर तो आप बरोबर ऐसे रिस्पॉन्स दोगे और बन जाओगे, बट साला यहाँ पे ना करना पड़ रहा है ना, यहाँ पे तो यार फिजिकली करना पड़ रहा है, परफॉर्म, हाँ परफॉर्म करना पड़ रहा है और परफॉर्म करके ये चीजें दिखनी चाहिए। हाँ तो क्या फर्क पड़ता है, लेकिन यू नो ये ऐसी कहावत नहीं बनी ना हिंदी में कि भैया करने में और कहने में और करने में बहुत फर्क है, तो एक कहावत है ही है, तो ये जो करने वाली बात आती है ना तो ये थोड़ा सा बड़ा पेचीदा हो जाता है ये, राइट? बाकी तो सब ठीक है, हमारे में हम बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब करने की बारी आती है तो सारा थोड़ा पैर हिलते हैं, दैट इज वन। सेकेंडली ये एक ऐसा टेक्निक है जिसमें आपको 10 लोगों के साथ करना है, 8 लोगों के साथ करना है, राइट? तो ये जो जब कॉम्पिटिटिव हो जाता है ना जब ग्रुप, तो अच्छे से अच्छा बंदा जो है ना ये मतलब ये उसको हिला देता है ग्रुप, है ना, ग्रुप डायनेमिक्स इसको बोलते हैं।
तो शायद ये एक मेजर रीजन है व्हाई यू नो कैंडिडेट डोंट रियली परफॉर्म वेरी वेल इन दी जीटीओ टेक्निक। और दूसरी बात सबसे बड़ी है कि ये बड़ा अनकन्वेंशनल है आप लोगों के लिए, आपके जनरेशन के लिए। ये यार ये फट्टा बल्ली ये सारा कहाँ खड़े हैं, क्या करना है, मतलब कुछ बेजे में घुसती नहीं है अभी, इतने आसानी से नहीं जाता ये। तो ये वहां जाके ना बहुत दिक्कत करती है फ्रेशर्स को, जिनको ये इसके बारे में कुछ पता नहीं है, वो बेचारे लॉस्ट ही होते हैं, पीछे खड़े रह के देख रहे होते हैं। वो एक दो अटेम्प्ट सिर्फ सीखने में निकाल देते हैं एसएसबी में जाके, है ना। तो चलो शोभित, हाउ वाज योर जीटीओ, हमें क्या उधर क्या हुआ, व्हाट हैपेंड? एंड सर अब उसका जो असेसर ने क्या लगाया होगा वो तो नहीं पता सर, मेरी तरफ से मैं हमेशा जीटीओ पे सबसे ज्यादा रिलाय कर रहा हूँ कि मुझे लगता है कि हाँ यार इसमें मैंने बेस्ट कर दिया। सर इन माय फर्स्ट एसएसबी पीजीटी में सर मैं क्या होता है सर, एक मतलब हम लोगों में कहावत है कि आपका का जो बंदा रहता है ना वो बल्ली वट्टा नहीं उठाता, वो पहले लीड लेके आगे जाता है, आगे के आइडियाज लगाता है। तो हम क्या जल्दी से अंदर घुस गए पूरा अच्छे से, पीजीटी 1 2 3 अच्छे से पूरे तरीके से हो गए, और उसमें मैंने ही लीड ली क्योंकि फ्रेशर्स का ग्रुप था, कोई और था नहीं, और यहाँ पे मैं रिपीटर्स के साथ कम्पीट करके आया हूँ आफ्टर में, तो मेरे को पता है कि कितनी जल्दी अंदर जाना है। जीटीओ ने बोला नहीं कि मतलब वो जब रुक के बोलते हैं कि आई एम अलाउइंग 3 of you टू कम इनसाइड, वो थर्ड वाले पीजीटी में उन्होंने रोका और मुझे मालूम था कि अब वो अंदर बुलाएंगे, तो आई वॉज रेडी विथ एवरीथिंग, सब साइड में रख दिया मैंने, उनके अपने को अंदर जाना है सबसे पहले। उन्होंने अंदर जाने का बोला, अंदर जाके आइडियाज लगाए, और आइडियाज सर क्या होता है एक पॉइंट तक तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है, पर फिर सर आइडियाज मतलब इंस्टेंटली आइडियाज आते हैं आपको। आप जैसे स्ट्रक्चर हेड देखते हो, आप देखते हो कि यहाँ पे क्या है, कुछ नहीं होगा तो कोई प्रोजेक्शन दिया हुआ होगा, आपके दिमाग में ऐसी सोच बन जाती है आप जल्दी से जल्दी कुछ ढूंढना। ऐसे करके पीजीटी 3 में भी आइडियाज लगाए सर, और पीजीटी 3 को भी सॉल्व कर दिया पहले वाले अटेम्प्ट में। उसके बाद जब एजीटी हुआ सर तो एक अजीब सा इंसिडेंट हुआ, कर्नल ने बोला जब जैसे मतलब स्टार्ट हुआ एजीटी, आई वॉज इन द फ्रंट, मैंने जल्दी से आइडिया लगा दिया और पहला वाला ऑब्स्टेकल हमने कर दिया, तो उन्होंने बोला कि चेस नंबर 7, माय चेस नंबर वो 7, तो उन्होंने बोला कि चेस नंबर 7 हैज कमिटेड अ मिस्टेक, दो इवन आई डोंट नो कि मैंने क्या मिस्टेक करी है, बोले ही हैज कमिटेड अ मिस्टेक, ही विल जस्ट कैरी द लोड नाउ। तो मैं लोड लेके खड़ा हो गया, तो मैंने आइडिया दिया पीछे से बंदे को, तो उन्होंने बोला ही कैन नॉट इवन गिव द आइडिया। तो मैं समझ गया मेरे दिमाग में कि असेसर वॉन्ट्स टू चेक दोज जो अदर 3 कैंडिडेट है, उनने मेरा देख लिया जो उनको देखना था, इसलिए वो मेरे को चुप करा रहे। तो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी सर कि हाँ जीटीओ में अपन अच्छा करते हैं। सेकंड वाले अटेम्प्ट में भी सिमिलर थिंग्स हैपेंड सर, पर इस बार सर रिपीटर्स थे, क्राउड ज्यादा हो गया, और मैंने लिटरली डिफरेंस देख के आया हूँ सर फ्रेशर्स और रिपीटर्स के बैच में। इसमें क्राउड ज्यादा हो गया तो इसमें 3-4 लोगों को आगे जाने की थी, पर सर मुझे ये चीज पता थी पहले से कि मेरे को अपनी पोजीशन जो है वो उसको संभाल के रखना है और अपना दिमाग भी चलाना है, मतलब क्योंकि लीड लेना इज व्हाट सर, आप अपनी पोजीशन पे सस्टेन करते हो ज्यादा देर तक, क्रिटिसिज्म आपको कितना भी मिले या आपको कोई कितना भी बोले, पर आपको पता है कि हाँ यार मैं कुछ निकाल दूंगा इसका। पीजीटी 3 तक हम पहुंचे, इवन शायद 4th वाला भी करा था, हाँ 4th वाला भी करा था हमने सेकंड अटेम्प्ट में, और वो सर अच्छे से करा, हालांकि 2-3 लोग और थे उनने भी कंट्रीब्यूट करा, पर सर मैंने अपनी प्लेस जो है ना और जो बल्ली फट्टा है मैं हमेशा एक्टिव रहा सर कि ये आइडिया आ रहा है इसको लगाओ करके देखो जितना जल्दी हो सकता है। इसलिए सर जो बल्ली फट्टा वाला टास्क है वो तो सारे अच्छे से करे। कमांड टास्क में जरूर सर एक ऐसी चीज हुई थी कि जो मैं जीपीई में बोलना भूल गया था, क्योंकि जीपीई में उनने सजेशन पूछते हैं तो उनने सजेशन नहीं पूछे हमसे, तो कमांड टास्क में उनने पूछा और कैसे टास्क जा रहे हैं ये सब, तो मैंने उनको बताया कि सर जीपीए में आई वांटेड टू ऐड समथिंग, तो उनने बोला कि जीपी के बता दो, बोले यहाँ बता दो, तो मैंने उनको सारी जीपी की जो चीजें मैं ऐड कर सकता था मैंने ऐड करी। कमांड टास्क के जल्दी से बिल्कुल आइडियाज आते गए, और कमांड टास्क को सर लाइक प्रेशर बढ़ाने के लिए उन्होंने जो सब चीजें करी कि मेरे सबऑर्डिनेट्स को बोला कि वो मेरे मतलब खड़े रह के लाउडली काउंट करे 500 से 1 तक, और मेरे पास सिर्फ इतने ही सेकंड्स बाकी हैं, तो ये सारी चीजें होती रही, पर मुझे पता था ये सब दीज आर जस्ट टू पुट प्रेशर और मेरे को लास्ट में आइडिया मिली जाना है, तो अच्छे से परफॉर्म हुआ सर, कमांड टास्क भी अच्छे से कर दिया सेकंड वाले का, तो अच्छा रहा सर जीटीओ इन टर्म्स में। तो थंब रूल्स काम आए? डेफिनेटली सर वो थंब रूल्स ही काम है, वो थंब रूल्स इतने काम है कि किसी और को सिखाने भी लग जाते हैं अगर बैठते हैं तो, कि देखो ये इसका मतलब ये है, इसको ऐसे करना है, 6 से 9 इंच का गैप देखना है कि है कि नहीं तो सस्टेन चलने लायक नहीं रहेगा। एंड दानिश हाउ अबाउट यू? हां सर जीटीओ में मतलब जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था ना कि अटेम्प्ट जितने देने के बाद मेरे दिमाग में था कि आई वाज लैकिंग इन साइट, बट आफ्पा में जब मेरे को रिपोर्ट मिली तो उन्होंने मेरे को बताया कि साइक और इंटरव्यू ने तो मेरे को क्लियर कर दिया, उन्होंने बताया कि जीटीओ में यू आर लैगिंग। ओके तो हाँ सर इसीलिए मैंने फिर थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया, जो भी मैंने नोट्स बनाए थे उन पर ध्यान दिया। सर मैं ऐसे थोड़े 1-2 पॉइंट्स में बताऊंगा कि जिन्होंने मेरे को मतलब बहुत ज्यादा वाली हेल्प कर दी। पहला तो सर जो थंब रूल्स हैं आपके
उसमें जो फर्स्ट पॉइंट था ना सर, मेरे को उसी ने ही पूरी हेल्प कर दी कि जो स्ट्रक्चर अहेड है उसको देखो, वो तुम्हारा फ्रंट सपोर्ट बनेगा और फिर तुम्हें उसके हिसाब से बैक सपोर्ट देखना है। एक डायरेक्शन मिल जाती है सर, जब हम जैसे कमांड टास्क इस बार मेरे को काफ़ी टफ मिला था, तो जब टफ कमांड टास्क मिलता है या बीजीटी में कहीं ग्रुप अटकता है, तो हमारे दिमाग में एक मैकेनिज्म है कि हम एक डायरेक्शन है सोल्यूशन ढूंढने की, कि हमको स्ट्रक्चर अहेड देखना है, पीछे का सपोर्ट देखना है। बाकी लोग बस देख रहे होते हैं पर उनके दिमाग में कुछ आ नहीं रहा होता, वो सोच रहे होते एकदम से कुछ सोल्यूशन आ जाएगा, वो आना नहीं है, वो बस देखते रहेंगे। तो मेरे को सर उस एक रूल से ही मेरे को तो सारे, मैं हर कोई ऑब्स्टेकल अब पार कर सकता हूँ सिर्फ ये देख के कि स्ट्रक्चर अहेड क्या है और पीछे का सपोर्ट क्या है। ये क्या हो गया, लोगों को लगता है मेरे को, मैं अभी किसी ने मेरे को इनवाइट किया था तो मैं एक उसमें गया था, मतलब आई वाज गिविंग एन इंटरव्यू ऑनलाइन, तो मेरे को उधर पूछा गया था मेरे से कि सर ये आपका ये कुछ थंब रूल है जीटीओ का, ये बड़ा गजब का ऐसा सुना है हमने, ये थंब रूल बच्चे बोलते रहते हैं। यार बेसिक क्या थंब रूल क्या है यार, देखो लॉजिकली सोचो ना, कहाँ खड़े हो, किधर जाना है भाई, किधर जाना है। अगर सीधा ही टिक जाता है तो फिर कोई इशू ही नहीं है, सीधा टिका दो, टिक नहीं रहा तो साला उसकी डिस्टेंस कम करनी है, किसी ना किसी चीज को एक्सटेंड करना है आपने। अब एक्सटेंड तो हवे में तो टंगेगी नहीं प्लैंक और बल्ली, इसको किसी ना किसी पर रख कर ही एक्सटेंड करोगे, रख दिया आपने, एक्सटेंड कर दिया, अब उस पर चलोगे तो पीछे से उड़ जाएगा और जमीन को टच कर जाएगा। अब पीछे पीछे देख लो कैसे इसको रोका जा सकता है, और ऐसा रोक लो कि आप एक लेवल प्लेटफॉर्म मिल जाए जिसपे आप चढ़ के चल सको। अब ये बेसिकली क्या है, ये आपके पूरे फोकस को, मतलब ये एक मतलब नजरिए को एक डायरेक्शन मिल गया कि मैंने मैंने ढूंढना क्या है, ये कैसे होगा, ये मतलब एक स्टेप बाय स्टेप लॉजिकल अप्रोच जिसको बोलते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग, वो मिल गया। और ये इतनी सी चीज समझने वाली है, ये समझ में आ जाए तो साला ये आखिर है क्या, मतलब फट्टा बल्ली स्ट्रक्चर चाहे कुछ भी हो, डिजाइन चाहे कुछ भी हो, लोग ना यहाँ वीडियो बनाते हैं, स्ट्रक्चर्स का वीडियो बनाते हैं, अपने भी बच्चे कई सारे मूर्ख घूमते हैं ऐसे, सारे स्ट्रक्चर्स का वीडियो बना रहे हैं उसके सॉल्यूशंस को समझने के लिए, बोले सर बाद में समझूंगा। अबे पगले, तो समझना है भी क्या इसमें, क्या ही समझना exactly. है इतने, साला इतना कॉमन सेंसिकल है ये, इतनी सिंपल सी चीज है, बट वही ये कहते हैं ना कॉमन सेंस इज वेरी अनकॉमन। Yes, sir. Which is not very common. क्या लगता है मेरे को, मैं जब पढ़ाता भी हूँ ना, मेरे को लगता है यार ये ना ये जैसे ट्वेल्थ में मैथ्स पढ़ते ना या साइंस पढ़ते या फिजिक्स पढ़ते ना, उसको तो थियोरेटिकली पढ़ने की कोशिश करता है बंदा, पता नहीं क्यों करता है। तो यार तू प्रैक्टिकली सोच, तू यहाँ खड़ा है तेरे को वहां जाना है, अगर मैं तेरे को कुछ भी नहीं बताऊं, सपोज कुछ भी नहीं बताता, मतलब भैया ये फट्टा है तो यहाँ खड़ा है, यहाँ से तू वहां चला जा, ठीक है पहली बार अगर कर रहा होगा तो हो सकता है 5 मिनट 10 मिनट लगा ले, वो है 10 मिनट लगा ले। मेरे को याद नहीं है जब आप लोग यहाँ आए थे तो ये थंब रूल में क्लास में कराता था या ग्राउंड में कराता था, मेरे को याद नहीं। ग्राउंड में हाँ, yes, वो पहले मैं वीडियो के मतलब ये इमेजेस के थ्रू मैं क्लास में कराता था पहले, फिर मैंने सोचा यार ये क्या, ये सही नहीं है, ये इसको ना ग्राउंड में ट्रेनिंग स्ट्रक्चर्स बना देते, वो आईओ के साइड में जो है वही है ना, पहले पीजीटी के साइड में जो बना हुआ स्ट्रक्चर, आपने किया था ना सर, पीजीटी के साइड में कुछ स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, पीजीटी के बीच में जो एक ऐसा सा बना हुआ बहुत सारा स्ट्रक्चर, बिल्कुल जो कॉन्सिक्यूटिव बने हुए सर, बिल्कुल सर, पहले नहीं था वो, मैंने अभी मतलब आप लोगों के आने के कुछ महीने बाद पहले ही किया होगा वो मैंने, तो वो जब बनाया तो अब मैं देखता हूँ कि बच्चे ना जल्दी सीख रहे हैं इस चीज को। नहीं कोई नहीं, डज नॉट मैटर, वी हैड अ वेरी इंटरेस्टिंग चैट विद शोवित एंड दानिश। So, I also want to say sorry to both of you also. अरे भाई कोई नहीं, बढ़िया कर दिया माफ, ये रहा है पूछता सेशन के बाद में पता चलेगा ना मेरे को कि माफ किया है कि नहीं किया है। तो आपको आपको एसएसबी में पक्का पूछा होगा कि हैव यू टेकन कोचिंग एनीवेयर, पूछा था सर? मेरे को तो इंटरव्यू का पहला क्वेश्चन यही था कि मैं आधा ही बैठा था अभी,
सबसे पहला क्वेश्चन आ गया कि हैव यू टेकन एनी कोचिंग, तो माय आंसर वाज लाइक यस आई हैव टेकन गाइडेंस फ्रॉम आफ्पा एकेडमी, तो पूछते हैं बाद में कि व्हेन एंड डिड इट हेल्प यू और नॉट, राइट नाउ इट इज हेल्पिंग यू और नॉट, व्हाई हाउ इट इज हेल्पिंग, तो फटाक फटाक से क्वेश्चन आ रहे थे, आंसर भी सर इतने फटाक से जा रहे थे ना क्योंकि स्क्रीनिंग इतनी मास्टर हो गई थी मेरी। धनेश को मैं सर अभी जैसे सोबित बता रहा था कि इसकी टीएटी का मास्टर है, मैं तो गुरुदेव मानता हूँ उसको टीएटी का सर। तो ये जो आपा ने आपको बताया था ना, नहीं आपकी साइक ठीक है, क्लियर है, बोलो आप गलत नहीं बोल रहे थे वो बाकी दोनों का भी भला कर दिया। और एक तीसरा भी जो वहाँ मिल गया आपको, देवांश। आपसे शोभित, आपसे भी पूछा था कोचिंग के बारे में सर, टू मी क्वेश्चन वाज नॉट स्ट्रेट, दे आस्क्ड मी दैट हैव यू टेकन एनी काइंड ऑफ गाइडेंस फ्रॉम एनी मेंटर, सो आई सेड सर आई जस्ट टुक योर नेम एंड ही वाज वेरी वेल अवेयर ऑफ यू, तो थिंग्स वेंट ऑन फ्रॉम देयर सर। मुझसे उस पे ज्यादा मतलब क्वेश्चन नहीं हुए कि कहां से किया, कैसे प्रिपेयर किया एंड ऑल दैट, आई थिंक सर दे रिलेटेड इट विद माय बैकग्राउंड कि आई थिंक ही इज कमिंग फ्रॉम अ हंबल बैकग्राउंड, माइट हैव टेकन माइट नॉट हैव टेकन एनी कोचिंग और माइट हैव टेकन, आई डोंट नो व्हाट दे थॉट। एंड दानिश, आपसे तो पूछा ही होगा। हाँ सर, वैसे तो इवन जब मतलब मैंने सर दोनों जगह ट्राई कर लिया, जब मैं एयरफोर्स से रिकमेंड हुआ था तो मैंने वहाँ पे नहीं बताया था कि आई हैव टेकन एनी कोचिंग, क्योंकि मैं सोच रहा था कि थोड़ा सिंपल रखता हूँ इस चीज़ को, अगर मैं बताऊंगा कि कोचिंग ली है तो फिर वो बताएंगे कि तो क्या हेल्प मिली, पहले कौन सी क्वालिटीज में प्रॉब्लम थी, अब कौन सी में प्रॉब्लम नहीं आ रही, अब कैसे इम्प्रूव कर लिया, पहले क्या प्रॉब्लम थी, तो टू अवॉइड ऑल दीज क्वेश्चन, तो उस टाइम मैंने बताया नहीं था। बट फिर जब मैं आईएमए के लिए गया तो मैं वैसे प्रीवियसली रिकमेंडेड भी था, तो इस बार मैंने सोचा कि सब कुछ रॉ रखते हैं जो भी है, तो इस बार वैसे उन्होंने क्रॉस क्वेश्चनिंग करी नहीं इतनी, मेरा बहुत शॉर्ट इंटरव्यू था, मैं उन्होंने पूछा मैंने बता दिया आस पास लिए, तो उन्होंने फिर वो मूव ऑन कर गए उस क्वेश्चन से। सो द पॉइंट इज बताने में भी कोई हर्ज नहीं है और नहीं बताने में भी कोई हर्ज नहीं है, दो बोथ द थिंग्स आर करेक्ट सर। हम ही उसको कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, हम ही यू नो कई बार, अभी कल मेरे को एक बच्चा मिला था मंदिर के सामने खड़ा था मैं शाम को, तो मेरे पास आया तो सर मेरे को ना ये लास्ट SSB में मैं जब मेरे फादर my father had expired and I am the only son, तो ऐसा कुछ फैमिली के बारे में बताया होगा जो CIQ में पूछा होगा, अब tell me about your father mother ही हो, तो then my father expired and I am the only son, तो he took more interest about this question, he अच्छा you are the only son, so tell me how did you handle this situation that when your father expired and you know what all did you do, so he must have said whatever he did and he was fairly all right, I did this you know ye sab sari cheeze ki maine mother ko support kiya emotionally aur ye kiya wo kiya, so then he suddenly posed this question ki you are a only son, you ever felt that you should have had a brother or a sister, ab ye banda hibernation mein chala gaya yaar ye aise kyun होंगे, ये ऐसा क्यों पूछ रहे होंगे और इसका सही आंसर क्या देना चाहिए, इसमें चला गया, काफी टाइम ले लिया इसने इसका जवाब देने में, फिर उसने बोला कि सर आई नेवर थॉट लाइक दिस, होते तो भी ठीक, नहीं होते तो भी ठीक, मैं अकेला भी ठीक, फिर मैंने बोला नहीं सर तू क्या एक्चुअली क्या समझता है, अगर वो जब हुआ था इंसिडेंट फादर की डेथ हुई थी, अब मदर ऑब्वियसली शी वुड हैव बीन शैटर्ड, सो तेरे को नहीं लगा उस वक्त कि शायद मैं मेरा एक भाई होता या मेरी बहन होती तो मतलब बहुत अच्छी तरीके से संभाल लेती और मैं बाकी की चीजें कर लेता, बोला हाँ सर लगा तो था, मैंने बोले यार फिर सीधा ऐसे ही बोल देता, बोले सर मेरे को मैं कंफ्यूज हो गया कि पता नहीं ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं, व्हाट डज ही वांट टू नो, इसलिए मैंने उसको न्यूट्रल रखा, मैं बोला न्यूट्रल क्या होता है, ये किसने किसने
मतलब किसने सिखाया तेरे को न्यूट्रल रखना है? तो ये ना हम सोचने लग जाते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं और उनको क्या चाहिए मेरे से। अरे यार, बी योर नेचुरल सेल्फ। ऑब्वियसली बात है, अगर नो ऐसा मैं विजुलाइज कर रहा था कि अगर फादर की डेथ हो जाती है तो मदर तो बहुत ज्यादा नो इमोशनल हो गई होगी या बहुत नो हालत खराब हो गई होगी। तो उस वक्त मेरी एक सिस्टर होती तो शायद मैं मदर की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसे देता और बाकी की चीजें मैं कर लेता। ये नेचुरल होना चाहिए था, नेचुरल रिस्पॉन्स होना चाहिए था। तो ये ऐसा सोच सोच के ना हम खराब करते हैं अपना चांस। तो चुपचाप रहो यार, मतलब जैसा आपको लग रहा है वैसा बताओ क्या प्रॉब्लम है इसमें, सिंपल रखो उसको। इवन सर, अभी भी जैसे जैसे अभी आपने बता दिया ये, कि तो अभी भी कई ऐसा सोच लेंगे कि मतलब अगर हमसे जो सिमिलर कंडीशन में होगा तो वो भी सोच लेगा कि यही आंसर देना। हाँ, सिस्टर बताना, यही आंसर देना, सिस्टर बताना, ये प्रॉब्लम मतलब है। सबकी मदर की कंडीशन सबकी अलग अलग हो सकती है। इवन कजन्स हो सकते हैं किसी के, तो वो बता सकते हैं कि मेरे कजन थे उस टाइम मेरे साथ, उन्होंने हेल्प कर दी। Yeah, I did not miss much because I, you know, all my cousins were with me and they also shared the responsibility. एक मेरी cousin sister थी, she was almost, you know, most of the time she was with my mother. मेरा कह रहा है, बिल्कुल सही कह रहा है, बिल्कुल Dhanesh is saying the right thing. अब ये सुन लेगा ना तो उसको लगेगा इस ऐसा सवाल में यही एक जवाब है। Ideal answer. That is why if you see, that is why we don't give answers to your questions in Afpa. हम कभी, you know, तुम्हारी या तुम्हारी life है, तुम क्या? मैंने भी उससे पूछा कल कि भाई नहीं, मेरे से क्यों, तो मतलब इसका जवाब क्या देना चाहिए था, ये मेरे से क्यों पूछ रहा है? इसका जवाब तू बता ना, तेरे को क्या लगता है? सर, YouTube पे ऐसी शॉर्ट्स चलती हैं कि कुछ क्वेश्चन कि आपका बैकअप प्लान क्या है, तो इसका क्वेश्चन का आंसर बताइए आप, तो उसकी शॉर्ट चलती है कि बैकअप प्लान का आंसर चल रहा है। सर, ये चीज थोड़ी होती है, आपकी लाइफ अलग है, आपका करियर अलग है, योर बैकअप प्लान मस्ट आल्सो हैव बीन डिफरेंट। तुम्हारा बैकअप है यार, वो किसी और का कैसे हो सकता है यार? मेरे मैं बताना, तुम्हारा बैकअप क्या होना चाहिए? एंड ये सर, ये सारी चीजें सुन के ना खुद को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, इमेजिनेशन को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं अपने को, सोचते ही नहीं है बाद में कुछ। हां, वेरी ट्रू व्हाट यू आर सेइंग, वेरी वेरी ट्रू। अरे अपना बताओ ना यार तुम, देखो मैं ये सवाल तो बहुत पूछते हैं बच्चे मेरे से, यहाँ आपको भी पूछते हैं, इधर उधर से भी पूछते हैं फोन करके, तब प्लान भी होना जरूरी है। तो मेरा एक सवाल, मेरा काउंटर क्वेश्चन ये रहता है कि भाई देख, तेरी जिंदगी है, तू डिफेंस में आना चाहता है, अब कोई गारंटी तो है ही नहीं आ जाएगा, तो तू प्लान करेगा ना भाई, अगर ये होता है तो ठीक, नहीं तो मैं ये करूंगा। ये तो मतलब एक तो लॉजिक, ये तो नॉर्मल लॉजिक है ना जिंदगी का, कि भाई मैं अगर ये अचीव नहीं कर पाता हूं तो मैं ये इसकी तैयारी करूंगा, ये करूंगा और ऐसा करूंगा, कुछ तो एक प्लान तो होगा ना तेरे लाइफ में। तो सर क्या होना चाहिए प्लान भी, उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। मैं बोला यार, तेरा प्लान भी मैं कैसे डिसाइड करूंगा, तेरा प्लान भी क्या होना चाहिए? तेरा प्लान भी तो तू सोचेगा ना, तेरे लाइफ में अगर डिफेंस नहीं होता है तो तू क्या करेगा? राइट सर, अगर चीजें क्या होता है कि आपने एक्सटर्नल आई है तो फिर वो सिंक नहीं हो पाती, फिर वो जब कॉन्फ्रेंस होगी ना आपकी, तो आपका पता चल जाएगा कि भाई तेरा प्लान भी है और तेरी बाकी चीजें उससे मैच नहीं करती हैं। बराबर है, तो फिर वहां पे दिक्कत आ जाती है, कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, इनकंसिस्टेंसी आ जाती है आपके रेस्पॉन्स में। आप कुछ बोल रहे हो और कुछ और बता रहे हो, कुछ और कर रहे हो, मतलब एक पूरा कॉन्ट्रडिक्शन हो जाता है। इसीलिए इट्स अ वेरी गुड एडवाइस यू नो टू ऑल द व्यूअर्स, आई मस्ट टेल यू यार, ये तो देखो आपके सामने तीन तीन सक्सेस स्टोरीज बैठे हैं, हम बात कर रहे हैं। कभी भी ना किसी से अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन दूसरे से मत पूछो, आप बैठ के सोचो यार आपको क्या करना है आपके लाइफ में, या जो भी क्वेश्चन है, राइट, आपको क्या लगता है, आपको कैसे लगता है, तो आप उस हिसाब से बी योर नेचुरल सेल्फ। एंड जैसा भी जवाब है, जैसे अभी Dhanesh ने इतना बढ़िया बता दिया उसमें कि भाई कजिन्स भी तो हो सकते हैं ना, मेरे कजिन्स थे और इसलिए मेरे को ज्यादा कुछ ऐसा फील नहीं हुआ, या हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं, अगर सपोज किसी की किसी के कोई हो सकता है ना जॉइंट फैमिली से। यस सर, आई एम फ्रॉम जॉइंट फैमिली। हां, तो आई एम आल्सो फ्रॉम जॉइंट फैमिली सर। राइट, अब ये तो वुड बी सेम सर। हां, पंडित शोभित, माय आंसर वुड बी सेम, किया माय कजिन्स हेल्प्ड। हाँ नहीं, मेरे ये कहना है कि अगर सपोज तुम जॉइंट फैमिली में हो, तुम अपने माँ बाप के इकलौते बच्चे हो, लेकिन चाचा ताऊ के बच्चे तो होंगे ना साथ में, तो भाई है, और अगर उधर ऐसा कोई हादसा होता है तो यार पूरा फैमिली सिस्टम अवेलेबल है, सपोर्ट अवेलेबल है, उसमें बच्चा बच्चे को नहीं, सब कुछ करता है। सबकी लाइफ अलग है, सबका सिचुएशन अलग है, सबका बैकग्राउंड अलग है, सबकी सोच अलग है,
तो बी योर नेचुरल सेल्फ, जैसा आपको लगता है हर चीज में ना बाल के खाल उखेड़ के मत देखो कि यार ये ऐसा क्यों पूछा होगा, इसमें क्या जानना चाहते हैं, क्या सुनना चाहते हैं, ये ऐसे सोच सोच के अगर आप बात करोगे तो मतलब यू आर नॉट बीइंग योर ट्रू सेल्फ, पहली बात। सर एक चीज और बतानी थी कि जिस चीज ने सबसे ज्यादा हेल्प करी वो यही थी कि पीआईक्यू जो था ना सर, उसको सामने रखा, पीआईक्यू को देख के अपना सेल्फ डिस्क्रिप्शन बनाया, सेल्फ डिस्क्रिप्शन को देख के जो प्रोबेबल क्वेश्चन इंटरव्यू के लिए आप आंसर्स लिखते हो उसको देख के आंसर्स लिखे सर, ताकि तीनों सो जो है ना सिंक में आ जाए सर। सर मैंने मेरे साइक में एक शब्द यूज करा जुगाड़ू, आई यूज दिस सर बिकॉज आई एम सर, क्योंकि मैंने कोई भी सिचुएशन का एक प्रॉपर सॉल्यूशन कभी फॉलो में कर ही नहीं पाया सर्कमस्टांसेस के कारण, जो भी करके मेरे को बस अपना जो काम था वो डन कराना था, तो ऐसे करके मैंने इसको साइक में भी यूज करा सर, और जीटीओ में भी उन्होंने देखा होगा कि मैं हूं कि नहीं ऐसा कुछ, सेल्फ इंटरव्यू के टाइम भी उन्होंने मेरे से जो क्वेश्चंस पूछे उसमें उनको पता चल गया होगा कि ये जो क्वालिटीज लिखी हुई है ये एक्चुअली है कि नहीं बंदे में, कि झूठ लिख दिया। बिल्कुल सर, साइक की ट्वेल्थ स्टोरी बनाई तो अपनी हॉबी पे बनाई, हाँ ठीक है भाई ना, और वो हॉबी पीएक्यू में दिख भी रही है। बिल्कुल राइट, तो द पॉइंट इज, मैं तो ये कहता हूँ सबसे आसान है ना ये एसडी जो लिखते हैं सेल्फ डिस्क्रिप्शन, तो सर सबसे आसान तो ये है ना यार, अगर तुम्हें समझ ही नहीं आ रहा तुम्हारे तुमको तुम क्या हो कैसे हो या तुम्हारे पेरेंट्स कैसे फील करते हैं आपके बारे में, जाके पूछ ही लो क्या लगता है आपको मेरे बारे में, अपने बेस्ट फ्रेंड से जाके पूछ लो भाई क्या लगता है तेरे को मेरे बारे में, अपने कोई खास टीचर होते हैं, कई टीचर्स होते हैं अपने जो जिनके साथ अपन क्लोजली बॉन्डेड है या जो अपने स्कूल कॉलेज में अपने साथ ज्यादा इंटरेक्शन रहा है, जाके मिल लो पूछ लो सर आपको क्या लगता है मेरे बारे में, बट डोंट अगेन उन्होंने ऐसा बोला लिख दिया आपने, थोड़ा उस पे सोचो रिफ्लेक्ट, ब्लाइंडली मत चलो। तो सर इवन पूछने की बजाय हम सिर्फ ऑब्जर्व भी करें ना अपने फ्रेंड्स को फैमिली मेंबर्स को, तब वो हिंट देते रहते हैं कि तेरा ये अच्छा है तेरा ये खराब है ये अच्छा है, वेरी गुड, उससे भी बात बन जाएगी। वो जो मम्मी की डांट सुननी पड़ती है ना कई बार, तो वहां आलसी हो गया तो इतने बजे उठता है तेरे लिए तो अलग से ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, ये लो समझ में आ गया साला आलसी हूं, राइट। देयर आर यू नो द बेस्ट थिंग इज टू बी योर नेचुरल सेल्फ। सर होता क्या है कि कैंडिडेट्स क्या करते हैं कि जैसे पांच कैंडिडेट्स और की बातें सुनेंगे, पांच कहीं और से कैंडिडेट बातें सुनेंगे, बाद में वो आंसर उनके आंसर इंटरव्यू में बोलेंगे, फिर क्या होता है कि जब उनसे काउंटर क्वेश्चन होता है तब उनका नेचुरल आंसर नहीं निकलता, तो वो सारी चीजें सिंक नहीं हो पाती तीनों टेस्ट के अंदर, और टेस्ट बिल्कुल वेरी सिंपल, दे आर वेरी सिंपल, मजा अगर इंटरेस्ट लेके थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट लेके करोगे ना आराम से कर लोगे, कोई प्रेशर और कुछ नहीं आएगा, एंजॉय करो प्रोसेस को। वेरी गुड वेरी गुड, आई मीन आई थिंक यू नो दिस वीडियो हैज अ लॉट ऑफ लर्निंग वैल्यू फॉर द व्यूअर्स, यू नो इट्स ऑल कमिंग फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ, आप लोगों ने इस जर्नी से गुजरे हुए हैं। और उदित आपके कितने अटेम्प्ट हुए थे? सर मैं 7th अटेम्प्ट में आईएमए के लिए रिकमेंड हुआ एज वी ऑल वर टुगेदर, एंड 8th अटेम्प्ट में मैं एयरपोर्ट से रिकमेंड हुआ वाराणसी बोर्ड से। वेरी गुड, सो दानिश इज द भीष्म पितामह। सर तीनों वैरायटी है सर इस ग्रुप में, एक बिल्कुल नया नया है, एक मिड में है, और एक के थोड़े ज्यादा अटेम्प्ट हो गए। सर किस्मत तो देखो हमारी, हमारा तीनों का तो आईएमए क्लियर हुआ साथ में, और बाद में तीनों की सेंटर आया अलाहाबाद, और डेट भी ऐसे सिलेक्ट हुई, आज ये रिकमेंड हो रहा है, कल ये रिकमेंड होगा, अगले दिन ये रिकमेंड, परसों ये रिकमेंड हो रहा है सर। और सर मैंने, आप बिलीव नहीं करेंगे सर, आई वाज द फर्स्ट वन टू गेट इनटू अलाहाबाद, आई टोल्ड एवरीवन दैट वन गाय विल बी कमिंग टुमारो, one will be coming the day after tomorrow and both of them will get recommended, मैंने उनको श्योरिटी से बोल दिया था। तो उन्होंने बोला तेरा क्या, और सर मन में तो अपने डाउट रहते ही है, पर सर मैं सबसे ऐसे ही बोलता हूँ कि हाँ भाई मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं भी हो रहा हूँ। उनको ऐसा लग रहा था गणेश की जब कॉन्फ्रेंस चल रही थी, जब ये खत्म करके आया था तो इसके हाथ पे लिखा था कि तू 100% हो रहा है इनमें। यू नो यू आर व्हाट यू थिंक यू आर। यस सर, अगर देखो मैं यू नो बहुत बार बोलता हूँ, बच्चे मिलते हैं बात करते हैं, मैंने बोला यार तेरे अंदर अपने बारे में ही सेल्फ डाउट है ना, तो तू हाउ डू यू एक्सपेक्ट द अदर पर्सन टू बिलीव यू। एग्जैक्टली, तू तो पॉजिटिव रहे अपने बारे में, राइट, यू नो यू आर व्हाट यू थिंक यू आर, सिंपल, वेरी वेरी सिंपल। अगर हम समझते हैं कि भाई मैं अच्छा हूँ, मैं कर सकता हूँ, मेरे में ये है, मैं बिल्कुल हो जाऊंगा, 99% हो जाता है वो, अरे यार पता नहीं कैसे होगा कि नहीं, अरे यार अब तो 10 ही दिन बचे हुए हैं, मैं ये ऐसे बोलते सर
अभी तो सर 10 ही दिन बचे हुए हैं, मैं ना थोड़ा सा फंबल कर रहा हूँ, तो ये कैसे 10 दिन में होगा? मैं बोला ये सोच रहा है ना, तो ऐसे 10 दिन में कैसे होगा? अच्छा ये बता, अगर 10 दिन तो इस पे काम कर लेगा तो इससे आज जैसा है उससे थोड़ा बेटर होगा? यस सर, ये सर मेरे को बेटर होगा ना, ये चीज मेरे को बोली थी एक्चुअली सेल्स में अशोक सर ने मेरे को एक स्टोरी के अंदर बोला था कि व्हाई यू लाइक ये नेगेटिव वर्ड्स क्यों आ रहे हैं तेरे नोट वगैरह नोवर वगैरह क्यों आ रहे हैं, इनको चेंज कर लेना। उसके बाद में जैसे धीरे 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 वर्ड्स को चेंज किया तो रोज प्रैक्टिस उसकी चलती रहती थी, लाइक में बोलने में भी वर्ड्स नेगेटिव निकलते हैं अपने, तो उसको भी मतलब ऑब्जर्व किया यार कि हाँ ये वर्ड गलत बोला मैंने, तो उसको बाद में चेंज किया धीरे धीरे। ये बहुत अच्छी चीज है सर, पॉजिटिव हो गया। क्योंकि सर जब साइक होता है ना सर, अगर आप साइक टेस्ट में चेंज करते हो ना, आपकी पर्सनालिटी ऑटोमेटिकली इंप्रूव होती है सर। आप साइक में लिखना बंद करोगे ट्राई ट्राई ट्राई, तो अल्टीमेटली यू विल एंड अप डूइंग थिंग्स, नॉट जस्ट ट्राइंग फॉर देम। यस यस, वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। ये होता है सर, बीइंग अवेयर और यू नो रियलाइजेशन। इफ यू रिमेंबर माय सेंटेंस जो मैं हर बार बोलता हूं, रियलाइजेशन इज द स्टार्ट पॉइंट फॉर डेवलपमेंट। Exactly. कई बार ना हमें रियलाइज ही नहीं होता हम कहाँ हैं, क्या हो रहा है, कितने अच्छे हैं, कितने क्या ठीक नहीं है, क्या ठीक है, पता ही नहीं होता। कई कई कैंडिडेट्स को अपने बारे में एक इंसाइट ही नहीं होता। तो यहाँ एक फायदा और हो जाता है कि यहाँ आने पे तुम्हें रियलाइज हो जाता है भाई मैं किधर खड़ा हूँ, मेरे में क्या खामियां हैं, मेरे में क्या अच्छाई है, ये समझ में आ जाता है। यहाँ यहाँ ठीक है, यहाँ ठीक नहीं है, और बस जहाँ ठीक नहीं है उसमें थोड़ा सा तू फोकस करके और उसको कॉन्शियसली तू चेंज करता रहे ऑन अ डेली बेसिस, ये हो जाएगा। आप अभी सर एक चीज बोल रहे थे कि वो मतलब अपने जो कॉन्फिडेंस की बात कर रहे थे, और ये चीज मैंने भी नोटिस करी सर, मेन जो एसएसबी के मतलब इंटरव्यू में भी यही जो पर्सनल इंटरव्यू होता है उसमें इसी बात पे हाईलाइटेड होती है कि जो हमारे पास डिसीजन थे उसको लेके हम अब कितने कॉन्फिडेंट हैं, कि ट्वेल्थ में क्या सब्जेक्ट लिया, ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट लिया, ड्रॉप लिया तो क्यों लिया, एनसीसी क्यों नहीं करी या फिर क्यों करी एनसीसी, आर्मी में क्यों जाना है, इसके सर कोई वैसे आंसर कितने भी बना लो, बट अगर तुम जो नॉर्मल आंसर दे रहे हो उनके साथ भी सेलेक्ट हो जाओगे। बस एक काउंटर क्वेश्चन आएगा उसमें तुम्हें सिंपल सा बताना है उसका रीजन की क्या रीजन है, और अगर अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है तो सही है वो आंसर। हाँ ठीक है, दैट्स व्हाट ये बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर मैंने 1 साल का ड्रॉप लिया इसका असर तो नहीं पड़ेगा, मैं बोला क्यों पड़ेगा, अरे ड्रॉप लिया क्यों लिया, ये फायदा हुआ तो क्यों हुआ, नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, तूने क्या किया फिर वो ये 1 साल में क्या किया। सर मैं ड्रॉप लेने वालों के लिए सबसे बड़ा एग्जांपल हूँ सर, मैंने 17 के बाद ड्रॉप लिया सर 2 साल का सलग, और 19 में जाके मैंने ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करा, वो भी एक नॉर्मल रैंडम प्राइवेट कॉलेज से सर, कोई ऐसा नहीं कोई यूनिवर्सिटी या कोई एग्जाम दी, उस रैंडम प्राइवेट कॉलेज से ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया, और सारी चीजें सर ऐसी गई कि कुछ पता नहीं था, कुछ फिक्स नहीं है, कोई ऐसा प्लान नहीं है, पर मैंने उनको समझाया सर कि वो पास्ट डिसीजन थे, पास्ट में आई वॉज नॉट दैट गुड, अभी मेरे पास उतनी अंडरस्टैंडिंग है कि मेरे को पता है कि आगे का क्या सही है और क्या गलत है, ये समझाना सर, ये जहां आपने कन्वे कर दिया तो सारी चीजें बिल्कुल लाइन लेवल पे चली जाती है। सिंपल सी बात है ना, कुछ ज्यादा एक्सपोजर मिला नहीं है इस बच्चे को, वो साला क्या ही अपना विजन बना पाएगा लाइफ का इन अर्ली स्टेज, नहीं बना पाएगा। तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि बच्चा बेकार है। अब वो ग्रेजुएशन कर लिया, ग्रेजुएशन करते करते उसको वो थोड़ा जागरूक हुआ और थोड़ी चीजें उसे अवेयरनेस पता चली, उसके बाद उसको लगा नहीं यार ये एक अच्छा कैरियर हो सकता है, ये इसमें मेरे को थोड़ा इंटरेस्ट आ रहा है, फिर उसके बारे में थोड़ा और जानकारी निकाल रहा है, मेकिंग इन्फॉर्म्ड डिसीजन कि नहीं मेरे को ये परसू करना है, फिर उसमें आता है, उसमें मेहनत करता है, यू नो सीडीएस क्लियर करता है, यहाँ आके बैठता है मेरे सामने, व्हाट्स रॉन्ग इन हिम, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद हिम, एब्सोल्युटली देयर इज नथिंग रॉन्ग विद हिम। तो मतलब हम ना एडमिट तो कर ले, हाँ भाई मैंने लिया था सर, मैं नहीं पता था मेरे को, मैं यू नो 1 साल का ड्रॉप ले लिया और मेरे को मेरे मतलब सभी बोलते थे कि यार आईआईटी जेई अच्छा करना चाहिए, तो मैंने सोचा कि मैं ड्रॉप ले लेता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, लेकिन इतना ही टाइम 1 साल पूरा इतना टाइम होता है कि प्रोकेस्टिनेट करता रह गया और अच्छा नहीं कर पाया। रियलिटी है ना, नहीं कर पाया ना, जेई नहीं हुआ ना फिर तेरे से, तो मान ले नहीं हुआ तो नहीं हुआ, तो मैं नहीं कर पाया, सिंपल सी बात है, नहीं कर पाया, उसमें क्या पाप कर दिया तूने, तो ठीक है। एग्जैक्टली,
बट फिर मेरे को रियलाइज हुआ कि यार ये मेरे लिए बनाई नहीं है, मैं तो यहाँ जाना चाहता हूँ, मैं तो ये करना चाहता हूँ. फिर मैं फिर इस लाइन पे आ गया, डिफेंस की लाइन पे आ गया, फिर मैं यहाँ इस डायरेक्शन में आ गया. इट्स ऑल नेचुरल. इस है ना 16-18 साल की उम्र में बच्चा कितना ही जानता है और कितना ही जानकार होना चाहिए कि पूरे लाइफ को प्लान कर ले अपने. यहाँ तो 40-40 वाले 40-40 उम्र के लोगों को समझ नहीं आता कि मतलब करना क्या है. Assessors are not, वही है ना सर, अपने बैकग्राउंड पे अगर प्राउड रखना है बस, किसी भी बैकग्राउंड से आ रहे हो तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए. जैसे एनडीए में सर काफी बच्चे मिलते हैं जो थोड़े से रूरल बैकग्राउंड से आ रहे होते हैं, अपने ऊपर उनको थोड़ा कॉन्फिडेंस नहीं रहता. हम जब मेडिकल में थे तब हम मिल रहे थे ऐसे बच्चों से भी, तो उनको बस थोड़ा सा वही डर रहता है कि हमको यार गेम्स भी नहीं खेले, PIQ हमारा खाली है. तो जैसा भी बैकग्राउंड हो सर, उस पर बस अपना प्राउड रहो और उसी के थ्रू ही तुम सेलेक्ट हो जाओगे. बिल्कुल यार. देखो आपने स्पोर्ट्स नहीं खेला तो क्या आप खराब कैंडिडेट हो गए? नहीं, ऐसा नहीं है. हाँ स्पोर्ट्स खेला है तो मतलब कुछ चीजें आपने नेचुरली सीखी होगी, ठीक है ना? तो ठीक है, मतलब नहीं खेला तो ऐसा तो नहीं है ना जिसने स्पोर्ट्स नहीं खेला तो वो फेल हो जाता है SSB में, ऐसा कुछ भी नहीं है. Exactly नहीं सर. इट्स ऑल अमेज. अभी एक अच्छी बात है ना, शोभित देखो बोल रहा है कि सर मैं न्यूज़पेपर पढ़ता था, राइट? तो यार ये मैं यू बी सरप्राइज, मैं आपको बता रहा हूँ, कई सारे बच्चों बच्चे में ये देखा हुआ है, बहुत करीब से देखा हुआ है. फादर इज इन द आर्मी, क्या है, JCO है, हवलदार है, लेकिन ना वो बंदा PIQ में लिखेगा नहीं. यस सर. आर्मी पर्सनल लिखेगा, राइट? वहां वो लिखेगा नहीं, मैं फादर इज JCO, मैं फादर इज हवलदार. उसको साला बेइज्जती फील होती है. होता है ये, मैं बता रहा हूँ. मैंने कई सारे यू नो स्टार्टिंग में मैं बहुत पहले यू नो मैं मतलब कुछ बच्चों से इंटरेक्ट करता था, तो उनको लगता था कि यार मैं लिखूंगा मेरे फादर JCO है, तो उनको शर्म आ रही है, बेसिकली शर्म आ रही है. मैं कुछ बच्चों इस चीज को लेकर, कुछ बच्चों को मेरे को याद है अभी भी बहुत लताड़ा. मैंने बोला यार इफ यू आर अशेम्ड ऑफ योर फादर ना, देन यू डोंट डिजर्व टू बी एनीथिंग यार. एक्जेक्टली सर. ये सर बहुत बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके लाइक फादर तो चलो फिर भी हवलदार कुछ हैं, मदर का ये रहता है कि मदर माय मदर वाज 9th out 9th pass out. वो काफी मैंने देखे हैं मेरे साथ वाले भी कि वो कह रहे हैं यार हमारी मम्मी ने 5वीं तक पढ़ी है, अब क्या करें, ये लिखें कि नहीं लिखें. भाई क्यों नहीं लिखना है यार, सब कुछ बताना है. अगर तू तेरे बारे में ही नहीं बताएगा तो किसके बारे में नहीं बताएगा तू? अच्छा 9th पास है तो क्या क्या बुरा हो गया भाई? शादी करके संसार चला के, नहीं शादी करके संसार चला के साले तुम्हारे जैसे नालायकों को इतना बड़ा बना दिया, इतना बड़ा कर दिया. तो ये मतलब मैं तुम्हारी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मतलब जो ऐसा सोचता है उसके बारे में बोल रहा हूँ. एग्जैक्टली साले वो उनका कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं है इसमें, वो साले तुमसे 10 गुना ज्यादा अच्छी है. ये मतलब ये मानसिकता है. सुबह 11 बजे उठता बेचारी, ब्रेकफास्ट बना के देती है, यू नो. तो यू शुड फील यू नो प्राउड ऑफ योर पेरेंट, यू शुड टेक प्राइड इन व्हाट यू आर अबाउट योर फैमिली. तो एक बच्चा मेरे को, मैं बताता हूँ, अभी रिसेंटली अपने ही रिकमेंडेड कैंडिडेट है, तो उसका उसका उसने कहीं इंटरव्यू दिया था, मुझे याद नहीं किसको दिया था, मैं सिर्फ मेरे को वीडियो अनिकेत ने भेजा था तो मैंने वो वीडियो देखा था. यू नो इस फादर सेल्स गोलगप्पास. यस रिकमेंडेड कैंडिडेट है और वो किसी चैनल आपका का बच्चा है, किसी चैनल में उसने ये इंटरव्यू दिया था, मुझे याद नहीं है कहाँ पे दिया था. बट तो अनिकेत ने मेरे को वीडियो दिखाया था, मैं बोला यार देखो इस बच्चे को कि वो सोशल मीडिया में बोलता है मेरा फादर. अरे दैट इज द काइंड ऑफ थिंग यू शुड हैव यार. अरे उस फादर ने ये करके तेरे को यहाँ इतना काबिल बनाया बेटे, ये इसको भूलो मत सर. तो उसी से बैकग्राउंड काम छोटा नहीं होता. हाँ सर सीना ठोक के बोलो कि मेरे पापा ये है, मेरी मम्मी ये है, मैं यहाँ पे हूँ सर. उसी से प्राउड फील होता है और बैकग्राउंड पता चलता है जब इंटरव्यूअर ने इसी चीज में फिर पूछा, क्योंकि उनको पहले जब मैंने ऐसा लिखा है उसमें कि माय फादर इज अ ड्राइवर, और फिर मैंने मम्मी का जो एजुकेशन वाला था वो नील करा था क्योंकि माय मदर इज नॉट एजुकेटेड,
तो उन्होंने जब पूछा इस बारे में कि मम्मी और पापा दोनों नहीं है, तो बोले तुमको इसकी ये गाइडेंस किसने दी कि तुमको CDS ये करना है। तब मैंने उनको बताया कि भैया हैं, भैया जो है वो उन्होंने पढ़ाया लिखाया, सारी चीजें उन्होंने करी, फादर्स शोल्डर इज डिसलोकेटेड। तो उनको थोड़ा बैकग्राउंड का आइडिया हुआ कि बंदा किस बैकग्राउंड से आ रहा है, यहाँ तक आ गया है, तो मतलब मम्मी पापा भी अच्छे ही होंगे। क्वालिटीज सर, मम्मी पापा की इतनी क्वालिटीज है मेरे में कि जब उन्होंने पूछा, उन्होंने ऑब्वियसली ये क्वेश्चन पूछा कि मदर और फादर और भैया, क्योंकि फैमिली पे चला था, तो उन्होंने सबकी क्वालिटीज पूछी, सबकी भर भर के क्वालिटीज बताई सर, क्योंकि है ऑब्वियसली उनमें। मदर की मतलब रिस्पॉन्स, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी हाईएस्ट है मेरी मदर का सर, उनको पूरे घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना आता है और अच्छे से बिल्कुल निभाती है। क्या बताऊंगा सर इससे ज्यादा, एक ऑफिसर की जितनी क्वालिटीज है। That's what I'm saying, na, ki if as a child if you don't take pride in your father mother, to kya hi tum matlab kya hi value paal rahe ho tum apne aap mein. So you should not hesitate about this. You know, yaar, background does not matter. What matters is what you are today. Presently. मैं तो कहता हूँ, you know, ये जो dream आपने choose की है ना कि ये मुझे बनना है, ये जो आपने सोचा है ना, ये अपने आप में महान है. I want to be a class 1 gazetted officer. I want to be a military officer. तो यार तो वो भी ऐसे नहीं आता, ये भी उसमें भी तुम्हारे मम्मी डैडी का इंग्रेडिएंट है, ये आपको ऐसा सोचने लायक बनाया। और सर कोई डिफेंस एस्पिरेंट है उसको तो ये चीज हमेशा पता होनी चाहिए कि रैंक नेवर रिटायर। मैं तो सर अपने PIQ में फादर्स नेम के बगल में हमेशा लिखता था सर्जेंट भीम सिंह यादव। वेरी गुड, हमेशा ये लिखा है मैंने, आगे रिटायर्ड लिखा था ब्रैकेट में सर। What is wrong? क्यों प्राउड नहीं होता उनको, उनको ये याद करना चाहिए तुम्हारे लिए वो घर पे पीस रहे हैं, काम कर रहे हैं, वो सुबह उठते हैं 5 बजे, रात को 11 बजे तक नहीं सोते हैं, और वो कंटिन्यूअसली कर रहे हैं, आज से नहीं कर रहे हैं वो, उनको क्या पता 22-23 साल हो गई है आज तुम्हारे लिए करते हुए, और तुम्हें प्राउड ही नहीं है यार, कैसे बंदे हो तुम। ऐसा होता है, मतलब you know, there are some characters who try to hide that also. उनको बोलने में बुरा लगता है, तो ये ऐसे कैंडिडेट्स ना अच्छे नहीं होते। मेरे को ऐसा लगता है कि ऐसे कैंडिडेट्स है ना, दे डोंट डिजर्व, ये अनग्रेटफुल कैंडिडेट्स हैं, मतलब ये इनकी जो फितरत है ना, ये थोड़ी अनग्रेटफुल है। तो मेरी सबसे बड़ा मोटिवेशन ये रहता है कि माय फादर इज डूइंग वर्क हार्ड, सो आई शुड वर्क हार्ड लाइक मोर वर्क हार्ड, टुडे आई एम दिस, सो दैट आई विल बिकम लाइक लेटर ऑन आई विल बिकम द बेटर वर्जन ऑफ माय सेल्फ, आई शुड डू इट। That's all it should be. See, the next generation should be a shade better than the previous generation. That's how the generations evolve. And you know kya hota hai, main ye, you know, I'm what frequently bolta hu ki dusri generation na pehle generation ki kandhe pe chadh ke upar chadhti hai. You get my point? Ki अगर एक एक जनरेशन खड़ा है ना, तो उसकी जो दूसरी पीढ़ी है ना, तो उस जनरेशन के कंधे पे खड़े होके, तो ऑब्वियसली तुमने हमसे ऊपर ही होना है ना यार। Even my father also said this sir, कि हवलदार तो देख मैं बन गया हूँ, अब तेरे को फौज ज्वाइन करनी है ना, तो ऊपर ही जाइयो, इसके नीचे मत जाइयो, इसके नीचे मत जाके आ गया, तेरे को ऊपर जाना है। So your father was a हवलदार or still serving? No sir, he got retired in 2010. Imagine what, you know, how proud he must have felt when he, you know, heard this, you making it, you know, and you see again Danish, you know, ये बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, and you know, I am extremely happy. अब जब आपका recommendation आया, Aniket was telling me कि you know they were planning to come here, but I'm sure I can understand ki, you know, sabke apne apne requirement, kitna kuch chahta rehta hai engagement. So, and he also told me ki he wants to talk, they want to talk to you, interact with you. Main bolta theek hai, nikalte hain time batting. Exactly sir. So, ek attachment hai sir, halanki sare mentors se hain, par aap se zyada hai. Ek attachment hota hai sir, halanki sare mentors se kuch na kuch attachment hai, but aap se it is slightly more. तो इसके लिए सर ऐसा था कि नटराजन सर से इंटरेक्शन हो जाए तो मजा आए। चलो, थैंक यू सो मच, इट वाज वंडरफुल टॉकिंग टू यू, एंड ऑन बिहाफ ऑफ एवरीबॉडी इन आफ्पा आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट, एंड यू नो लिव लाइफ किंग साइज, यू नो सर ऊंचा रख के देश की सेवा करो, तिरंगा की सेवा करो, और इससे बड़ा सुकून सेटिस्फेक्शन और कुछ नहीं हो सकता।
बोलनी थी कि मेरी मम्मी ने बोलने का बोला था, ये क्या था कि सर जिस दिन मैंने उनको मेरे रिकमेंडेशन का बताया था तो दे ऑल वर इन टीयर्स सर, मम्मी पापा भैया एवरीवन, तो उनकी लाइफ का बेस्ट मोमेंट वो था सर। तो उन्होंने बोला था कि अभी मतलब जब मैं घर से निकला था इसके लिए, तो उन्होंने बोला था कि यार उनको हमारी तरफ से पर्सनली बोलना कि ये बहुत बड़ा थैंक्स है। नहीं नहीं हमारा तो बहुत छोटा रोल है बाबू, हमने क्या किया, हमने 14 दिन में जो कर सकते थे जो पॉसिबल है वो किया हमने आपके लिए। बट सबसे ज्यादा आपको शुक्रमंद अपने माँ बाप का होना चाहिए और जिंदगी भर याद रखना इस बात को। जी आई टेल यू, ठीक है हमने एक छोटा सा रोल प्ले किया, बहुत छोटा सा रोल कहूंगा मैं उसको, और लेकिन जो आपके पेरेंट्स ने जो आपके लिए किया है ना उसको कभी नहीं भूलना। देखो आज ये संदेश इसलिए बहुत जरूरी है इस देश में कि माँ बाप यू नो पिस जाते हैं, अपने बच्चों को बड़ा कर देते हैं, कोई अपना सब कुछ लगा के यूएस भेज दिया, कोई कहीं भेज दिया कहीं कहीं, और बच्चे साला भूल जाते हैं उनको, राइट, उनको बच्चे भूल जाते हैं। आज ये दौर बहुत ज्यादा चल पड़ा है हिंदुस्तान में जहाँ पे माँ बाप को बच्चे भूल रहे हैं और इधर उधर अपनी अच्छी जिंदगी जी रहे हैं, एंड ये मत करना। एंड आई कैन टेल यू आई एम द हैप्पीएस्ट पर्सन टूडे, मेरे माँ बाप मेरे साथ रहते हैं, मैं भले आपा में कितने रिमोट एरिया में रह रहा हूँ लेकिन मैंने अपने माँ बाप को साथ रखा हुआ है। 94 ईयर ओल्ड माई फादर इज वेरी नेक्स्ट टू मी, मैं दिन में कम से कम 10-15 बार मिलता हूँ उनसे। तो ये चीज नहीं भूलना, देश की सेवा करना, माँ बाप की सेवा करना, यू नो यू आर द कंट्री विल टेक केयर ऑफ यू, द नेशन इज ऑलवेज and I'm grateful to the soldiers, you know, don't worry about that. क्या है कि जब हम सक्सेस करते हैं ना तो हमारे पेरेंट्स की जो उम्र बढ़ जाती है, सारी बीमारी सब कुछ खत्म हो जाता है उनका, तो वर्क हार्ड फॉर दैट, एट लीस्ट वर्क हार्ड फॉर दैट। अगर तुम्हें कुछ भी नहीं करना है ना, कम से कम उनकी खुशी के लिए कर दो यार। Wonderful talking to you all and thank you once again and God bless you, bless all of you and all the very best. Do well and keep your family name, you know, high and flying. Thank you. Thank you so much, sir. It was a pleasure, sir. Convey our sincere regards to your parents also. Thank you so much. Yes, sir. Definitely.